أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم طبتم برکتیں اور رحمتیں پر صلاۃ و سلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ پر. آج کی گفتگو 41ویں مرحلے میں داخل ہو گئی. بڑے لمبے گیپ کے بعد آپ سے ملاقات ہوئی. کچھ ای میلز آئیں کہ وہ سلسلہ شروع کیجئے. روزے رمضان کے بعد عید, پھر اس کے بعد وہ سلسلہ طویل شروع ہوا. آج جو گفتگو کر رہے ہیں مولانا جلال الدین رومی حنفی صدیقی قلندر رحمۃ اللہ علیہ پر. مولانا روم کے نام سے یہ مشہور ہوئے. پیدائش آپ کی جو ہے وہ 1207 عیسوی میں ہے, جس کا یہ 2013 جا رہا ہے, اور وصال آپ کا 1273 عیسوی کے اندر ہے. تو گویا کہ آپ نے 66 سال جو ہے وہ عمر پائی, 66 years. جائے پیدائش آپ کا جو ہے وہ بلخ ہے. یہ بلخ اب افغانستان کے اندر ہے, اور یہ افغانستان کا بہت پرانا قدیم ترین جو بلخ جو ہے یہ شہر ہے, اور یہ اسے مارکو پولو نے بھی اس کا تذکرہ کیا ہے, اتنا قدیم ہے. اور اس نے اسے نوبل اینڈ گریٹ سٹی جو ہے وہ قرار دیا. گفتگو شروع کرنے سے پہلے مولانا روم, مولانا رومی رحمت اللہ علیہ, جنہوں نے مثنوی لکھی ہے, ان کا خاندانی بیک گراؤنڈ ذرا آپ کی نظر میں آ جائے. جلال الدین محمد خوارزم شاہ کا چچا علاء الدین محمد خراسان کا بادشاہ تھا. اللہ تعالیٰ نے اسے چاند سی بیٹی ادا کی, اس کی پرورش کی, اسے پڑھایا. جب وہ جوان ہو گئی, اب فکر ہوئی کہ میں اپنی بیٹی کی شادی کر دوں, تو اپنے وزیر سے بولتے ہیں کہ یار کوئی ڈھونڈو جا کے کہ جو خاندان ہمارا ہم پلہ ہو, تاکہ میں اپنی بیٹی کا بیاہ اس کے ساتھ کر دوں. وزیر نے کہا ڈھونڈنے کی کیا ضرورت ہے, عالم بنا جو عالم ہے, جو صاحب علم ہے, وہ بادشاہوں کا ہم پلہ ہوتا ہے, تو آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں. ہمارے شہر کے اندر, بلخ کے اندر مشہور عالم جلال الدین حسین صدیقی رحمۃ اللہ علیہ, ان کا بتایا کہ جلال الدین ہے, ان سے بڑا اس وقت کوئی عالم نہیں ہے. 30 سال آپ کی عمر تھی, اور پورے علاقے میں سب سے بڑے عالم, علم میں سب سے بلند, زہد میں سب سے بلند, بڑی جوانی کے اندر 30 سال کی عمر میں آدمی ینگ ہوتا ہے. تو اتنی عمر کے اندر آپ کا شوہر بلخ کے اندر, علم کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو مالا مال کیا, اور اپنے ہم عصر سے سبقت لے گئے. فخر الدین رازی, رضی الدین نیسابوری جیسے لوگ ان کے شاگرد رہے. اللہ تعالیٰ نے زہد علم دونوں عطا فرمائے, بس ایک سنت باقی رہ گئی تھی. وہ سنت کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت. ان نکاح من سنت فما راغب عن سنت فلیس منہ, نکاح میری سنت ہے, بس یہ رہ گیا. تو جب بادشاہ تلاش کر رہا ہے کہ میں اپنی بیٹی کے لیے بر تلاش کروں, تو اللہ تعالیٰ نے کیا کرم فرمایا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی خواب میں آئے اور کہنے لگے کہ تم اپنی بیٹی کا نکاح جو ہے وہ جلال الدین حسین سے کر دو. اور جلال الدین حسین ان کے خواب کے اندر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچے, تو آپ نے فرمایا کہ جب تمہیں نکاح کا وہ کہے علاء الدین, تو تم اس کی بیٹی سے نکاح کرنے کی ہمیں بھر لینا. اللہ اکبر جل شانہ. تو جو ہی وزیر جو ہے وہ پیام لے کر آیا, تو آپ نے قبول فرما لیا. بڑی دھوم دھام سے نکاح ہوا, عالم پناہ کی بیٹی کا بیاہ عالم سے ہو گیا. اور یہ کون ہے؟ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کے دادا ہے. کچھ سمجھ میں آ رہی نا؟
तो मौलाना रूम को समझने के लिए पहले जरा थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ में आए। ये कौन है? मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह के दादा। अब जब शादी हो गई तो अल्लाह ताला ने इनको एक फर्जंद अता फरमाया। फर्जंद का नाम रखा बहाउद्दीन वलद। बेटे की उम्र सिर्फ दो साल हुई कि बाप का साया सर से उठ गया, अब दुनिया से तशरीफ ले गए। अब मां ने बच्चे को जो है वो पाला। अब आपको मालूम है कि मां शाही खानदान से है तो बच्चे की परवरिश तो बड़ी आला हुई, तो बच्चा जो है उसका रुझान जो है वो तख्तोताज की तरफ जाने लगा। तो वालिदा माजिदा एक दिन बहाउद्दीन उन्हें लाइब्रेरी के अंदर ले गई। जब जरा बड़े हो गए ना तो लाइब्रेरी में ले जाके कहा बेटे देखो सारी लाइब्रेरी को, देखो ये कुतुब को देखो। तो कहा अम्मा ये किसकी कुतुब है, मुझे लाइब्रेरी में क्यों लाई हो? कहा बेटे तू दो साल का था, तेरे वालिद ग्रामी दुनिया से चले गए, ये लाइब्रेरी उनकी है, वो बहुत बड़े अल्लामा थे और उनके इल्म की वजह से मेरा निकाह उनके साथ हुआ। कहने लगे अच्छा मां कहां, वो बहुत बड़े आलिम थे? तो बेटे तुम्हें भी उनकी तरह बनना है, ये शहजादों के साथ तुम्हें नहीं फिरना, इनके साथ अपने वक्त को जाया नहीं करना। तो ये बहाउद्दीन अब इनके अंदर शौक पैदा हुआ कि मैं अपने अब्बा की तरह पढ़ूं, मैं अपने वालिद की तरह बड़ा अल्लामा बनूं। तो फिर इन्होंने इल्म हासिल करना शुरू किया, खूब पढ़ा। निनेहाल की तरफ से दौलत, ददहाल की तरफ से इल्म। तो आपने खूब जी लगा के जब पढ़ा तो अपने वालिद की तरह आसमान इल्म के आफ्ताब बनकर चमके। जब फारिग व तहसील हो गए तो अब चाहा ननिहाल ने कि आप तख्तो ताज के मालिक बने, वारिस बने, इसे संभालें, लेकिन आपने अपनी वालिदा के कहने पर उसे नहीं संभाला। तो जब आप पढ़कर वापस आते हैं तो तख्तो ताज को छोड़ दिया, दूसरों के हवाले कर दिया, खुद वहां पढ़ाने लगे। अब जब पढ़ाते हैं तो आदमी अल्लाह ताला की तरफ से खास फजल होता है तो आदमी मशहूर होता है, वरना इल्म सबके पास है। यह बात याद रखिए, कोई खास चीज होती है कि अल्लाह ताला उसको चढ़ा देता है, कोई सबब पैदा कर। ये बहाउद्दीन कौन है? ये मौलाना रूम के वालिद ग्रामी है। जब ये पढ़कर आए तो अब इनकी शोहरत का सबब क्या बना? अब को मालूम है कि जब आदमी कोई मकाम हासिल करके कहीं आता है तो इर्द गिर्द के लोग हासिदीन, खास तौर पर जो उसके फील्ड के अंदर हैं, वो उसको डिग्रेड करना चाहते हैं, गिराना चाहते हैं। और यही हाल मौलाना रूम के वालिद ग्रामी के साथ भी है। लेकिन हुआ क्या कि जितने उस दौर के अलामा थे उस इलाके के, यक वक्त सबको एक ही ख्वाब नजर आया। वो ख्वाब क्या था? मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हसीन तख्त पर, खूबसूरत तख्त पर जलवा फरमा है, और ये बहाउद्दीन जो मौलाना रूम के वालिद ग्रामी है ये मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाईं तरफ, अल्लाह अकबर जला शान, दाईं तरफ। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपने साथ बिठाया तो हुजूर ने फरमाया कि आज से बहाउद्दीन सुल्तान उलमा के लकब से पुकारा जाएगा। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सुल्तान उलमा कहा और ये ख्वाब सारे जितने बड़े बड़े जज्जद उलमा थे सबने भैया वक्त देखा, सुबह जब उठे तो सब के सब जो है वो आपके पास आए और आके कहने लगे हमने आपकी बायत करना है। कहा क्या हुई, क्या हुआ? तो उन सबने अपना ख्वाब भैया वक्त सबने एक ही ख्वाब जो बनाया, ये था आपकी शोहरत का सबब बना। मौलाना रूम के वालिद ग्रामी, मौलाना रूम के वालिद ग्रामी बहाउद्दीन जो हैं उस दौर के अंदर बादशाह और सब आपसे अकीदत रखते थे। लेकिन मालूम है क्या बात, उस दौर में जलालुद्दीन मोहम्मद ख्वारज़्म शाह जो है पहले तो बड़ा अकीदतमंद था, लेकिन वो फलसफे की तरफ चला गया, तसव्वुफ से हट गया। अगर तसव्वुफ के अंदर रहता तो फिर शायद बच जाता। मौलाना रूम के वालिद ग्रामी तसव्वुफ की तालीम देते, अखलाक और मोहब्बत, लोग जो हैं वो उनके गिर्द जमा होते हैं। लोगों ने जलालुद्दीन मोहम्मद ख्वारज़्म शाह के कान भर दिए, कहा कि देखो एक तो ये शाही खानदान से ताल्लुक रखता है, ऊपर से अवाम इसके साथ है, तो तेरी तो दाल नहीं गलती, तू तो इनके सामने कुछ भी नहीं है, तो ऐसा ना हो कि किसी दिन तेरी सल्तनत छीन ले। तो वो बेचारा परेशान रहता, वो हर वक्त परेशान रहता, हाँ ऐसा हो सकता है, हाँ ऐसा हो सकता है। जैसे अब्बासी खानदान जो है वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा की आल औलाद से हर वक्त परेशान रहे, हालांकि उन बेचारों का दूर वो कभी सोचते भी नहीं थे कि हम सल्तनत को लेंगे, लेकिन अब्बासी जो है वो खुलाफा परेशान ही रहते थे और बिलावजह तंग करते रहते थे। यही सिचुएशन मौलाना रूम के वालिद ग्रामी के साथ, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता था। वजह उसकी ये है कि आपका दबदबा था,
एक दिन तंग आकर खुद ही चला गया। मौलाना रूम के वालिद ग्रामी की खानकाह के अंदर चला गया, जाके कहने लगा, मैं आपकी बड़ी इज्जत करता हूँ, बड़ी अकीदत करता हूँ, एक चीज़ मुझे हर वक्त तंग किए रखती है, क्यों ना आज मैं आपके सामने खुलकर बयान कर दूँ और फैसला हो जाए ताकि मेरी टेंशन भी ख़त्म हो जाए। आपने फिर मैं बोलो, कहने लगा, देखिए मैं हर वक्त परेशान रहता हूँ आपकी बढ़ती हुई मकबूलियत से, तो आप सल्तनत चाहते हैं तो मैं आपको दे देता हूं, एक जगह में दो बादशाह नहीं रह सकते। आपने सर को झुकाया तो आपने फरमाया, देख हमें सल्तनत नहीं चाहिए, यह तख्त तो ताज हमें नहीं चाहिए, तो जा जमा खाती रख, तुझे तसल्ली देते हैं कि हम यहां से चले जाएंगे। अब उसको कुछ तसल्ली हो गई, तसल्ली हुई तो आपने सबसे यह कह दिया कि हम यहां से रवाना होना चाहते हैं, कुछ करेंगे। तो मौलाना रूम तब बलख में पैदा हो चुके थे, आपकी उम्र 5 साल थी और आपके भाई अलाउद्दीन मोहम्मद की उम्र जो है वो 7 साल थी। इनका नाम मौलाना रूम के भाई का नाम भी अलाउद्दीन है और इनके आगे जो औलाद पैदा हुई उनका भी एक का नाम बहाउद्दीन और एक का नाम अलाउद्दीन रखा, तो उनकी उम्र 7 साल थी। और आप अपने खानदान के 40 खानदान के आदमी भी और मुरीद भी 40 अफराद पर मुश्तमिल यह काफिला बलख से रवाना हुआ। आप जानते हैं कि किताबें कितनी थी, लाइब्रेरी कितनी बड़ी थी, अब्बा की अपनी सारी किताबें और सामान भी कुछ। वो जब लादा गया तो 300 ऊंटों के ऊपर सिर्फ किताबें लादी गई थी। अल्लाह अकबर, वो लोग कितनी मोहब्बत करते थे। ऐसे नहीं मौलाना रूम बन गए, आप जिन लोगों का नाम आज 700 और 800 साल के बाद भी सुन रहे हो, उस दौर के अंदर वो इतने अजीम होते थे कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, ऐसे उनके नाम जिंदा नहीं है। 300 ऊंटों के ऊपर सिर्फ किताबें जो हैं वो जा रही, अब वहां से रवाना हो गए। ये काफिला जिधर से गुजरता अवाम और खवास उलमा उल फजला शराफा सब के सब आकर बिछ जाते फैज पाते। आखिरकार ये काफिला बगदाद के अंदर दाखिल होने लगा, बागदाद के करीब पहुंचा और ये ख्वारज़्म शाह और बागदाद का खलीफा आपस में लगती थी इनकी। तो जब ये बलख से जा रहे हैं तो बागदाद के खलीफा ने ये समझा कि शायद ये उसके जसूस बनकर आ रहे हैं, उसको जरा परेशानी लाहिक हुई। आपको मालूम है कि तब शहर के दरवाजे होते थे, दरवाजे के ऊपर रोक दिया, किसको भेजा आप जानते हैं, शहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह, जो सोहरावर्दी सिलसिले के बानी हैं, वो अक्सर खलीफा के सफीर बनकर जाया करते थे। उनसे जब मशवरा किया गया तो उन्होंने कहा यह सिर्फ बहाउद्दीन है, सिर्फ बहाउद्दीन ही आए हैं। क्या मतलब था कि आप जमा खाती रखिए, ये ना तो जसूस बनकर आए हैं ना आपकी सल्तनत को तबाह करने के लिए आए। बगदाद का दरवाजा खोला गया, शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह खुद इस्तकबाल के लिए आगे बढ़े। मौलाना रूम के अब्बा का मकाम समझिए, इससे अंदाजा लगा लीजिए कितना बड़ा मकाम है कि शहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह खुद आगे बढ़ रहे हैं। जानुओं को बोसा दिया, सवारी से नीचे उतरे, जानुओं को बोसा दिया, मोजे खुद उतारे। अल्लाह अकबर, ये मौलाना रूम के वालिद ग्रामी का, मैं अभी खानदान का बता रहा हूं आपको ताकि उनका मकाम समझ में आ जाए। और 7 साल चलने लगे तो फरमाने लगे कि हुजूर आप मेरे घर में रुकिए, मेरे पास आप आइए। आपने फरमाया नहीं, तालिब इल्मों के लिए मदरसा जो है ना, मदरसा वो बेहतर होता है। तो आपने मदरसा मुस्तनसरिया में कायम किया और साथ शहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह साथ गए। और जब आप वहां बैठने लगे तो आपके मोजे खुद इन्होंने उतारे। अल्लाह अकबर, खलीफा ने 3000 दिनार जो है वो आपके लिए नजर भेजी, आपने लेने से इनकार कर दिया, फरमाया तेरी कमाई मशकूक है। अल्लाह अकबर, मौलाना रूम के वालिद ग्रामी ने 3000 दिनार लेने से इनकार कर दिया। वो मुसाफिर है, सफर में तो जरूरत होती, लेकिन कुछ अरसा आपने बगदाद में कयाम किया और एक दिन खुद ही फरमाने लगे, शहाबुद्दीन रुकना तो यहां था मगर ये शहर आपके हवाले किया, हम रवाना होते, जानते हो ये क्यों? अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी जिंदगी के अंदर फरमा गए थे, बगदाद हमने शहाबुद्दीन तेरे हवाले किया, तेरे हवाले की। मैं एक, ये इतनी मशहूर ये रिवायत नहीं है लेकिन मैंने पढ़ा जरूर है कि मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने भी एक मरतबा कहा कि मुझे बगदाद की सल्तनत दे दी जाए,
आपने फरमाया कोई और मांग लो, बगदाद हम शहाबुद्दीन को दे चुके हैं। तो जब अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह शहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह को बगदाद दे चुके हैं तो मौलाना रूम के अब्बा कैसे रुक सकते थे वहां? नहीं, तो उन्होंने भी वही जुमला कहा जो अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है, अल गौसुल आजम ने। आपने फरमाया कि हमने बगदाद जो है यहां रुकना चाहते थे लेकिन हमने ये शहर तेरे हवाले किया। अल्लाह अकबर, रवानगी से कबल जो है वो खलीफा की आरजू थी कि आप हमारी शाही मस्जिद के अंदर खुतबा दें। आपने फरमाया ठीक है, मैं जुमो आकर खुतबा देता। खुद खलीफा आया, सब उलमा सब आए। आपने जब तकरीर फरमाई, अल्लाह अकबर जल्ला शानो, मौलाना रूम के वालिद ग्रामी ने जब बगदाद की शाही मस्जिद के अंदर तकरीर फरमा रहे हैं, खुद खलीफा रो रहा है, लोग रो रहे हैं, आहोजारी और आहो बोका हर तरफ से शोर बरबा है। आपने पंदो नसाह फरमाई, उसके बाद आप वहां से रवाना हुए। तो बगदाद से रवाना हुए तो दिमश्क की जाने, दिमश्क की तरफ बढ़ गए। लोगों ने आपका शाहाना इस्तकबाल किया जब आप दिमश्क में पहुंचे, वहां कयाम फरमाया वहां भी, और जहां जहां रुकते आप नसीहत और वाज ये जारी हो साथ जाता, महफिलें जमती, लोग आते फैज पाते। दमिश्क के लोगों ने भी ये कहा कि हुजूर यहां कयाम कर लिए। आपने फरमाया हमारे बच्चों का मुस्तकबिल जो है और मुस्तकबिल जो कयाम है वो कौनिया के अंदर होगा, हम यहां रुक नहीं सकते। वहां से आप फिर चल पड़े और फरमा लगे हमारी खाक भी वही है। अल्लाह अकबर जल्ला शान, यानी दमिश्क वाले लोग रस्ते में बिछ रहे हैं लेकिन आप फरमा रहे हैं कि हमारी खाक कोनिया में, हमारी भी और हमारे बच्चों का मुस्तकबिल और मुस्तकिल वही है। वहां से आप रवाना हुए, रस्ते में इरजिंजान में रुके तो इरजिंजान के लोगों ने यह आरजू की कि हुजूर आप रुक जाइए। फरमा लगे रुकेंगे तो नहीं, हाँ ये कर सकते हैं कि अपने कयाम को तवील कर दें। तो कयाम तवील एक शर्त में हो सकता है कि तुम लोग मदरसा बनाओ। अगर तुम यहां मदरसा बनाते हो तो हम वहां यहां रुकेंगे जब तक कि वो मदरसा चल नहीं जाता, जब वो मदरसा चल जाएगा तो हम भी चल पड़ेंगे। तो इरजिंजान वालों ने, वहां के वजीर ने यह कहा कि मैं हम ही भरता हूं, मदरसा हम बनाएंगे, आप रुके वहां पढ़ाते रहे और जब मदरसा चल पड़ा तो असातिजा के हवाले कर आप वहां से चल पड़े। तो एक बात अर्ज करना चाहूंगा कि ये जो मौलाना रूम बल्ख में पैदा हो चुके हैं, पांच साल की उम्र में वहां से चल पड़े, तो आप समझते हैं कि सफर के अंदर है जैसे गाड़ी में हमारा बच्चा तो नहीं, ये रस्ते में पढ़ते भी जा रहे हैं। इनके सबसे बड़े उस्ताद इनके वालिद ग्रामी, फिर वालिद ग्रामी जिस मदरसा में रुकते हैं, जहां पढ़ाते हैं और जहां वो खुद रुकते हैं, तालीम आपकी जारी हो सारी है, साथ साथ तालीम चल रही है, तालीम स्टॉप नहीं कर रही, तालीम रुकी नहीं। तो जब इरजिंजान से अब रवाना हुए फिर आप सीधा कोनिया में पहुंचे। कोनिया में सुल्तान अलाउद्दीन कैकबाद उसकी हुकूमत थी, तो आप घोड़े से वो खुद आया इस्तकबाल के लिए। जब आप कोनिया की हदूद में दाखिल हुए जो तुर्की में है, अब तुर्की में, घोड़े से नीचे उतरा, इस्तकबाल किया और आपको खुशामदीद कहा और आपके आने की खुशी का इजहार किया। आपके आने पर अल्लाह अकबर जल्ला शान, और उनके लिए स्पेशल एक मकान बनाया गया, वहां आपको ठहराया, उस मकान के करीब ही फिर मदरसा भी बन गया। यह थी आपकी कोनिया के अंदर आमद। आपने जब मुस्तकिल कयाम यहां कोनिया के अंदर कर लिया तो अब तालीम और तदरीस की तरफ मुस्तकिल ध्यान दे दिया। अब आपके बच्चे भी पढ़ने लगे और दूसरे लोग भी आकर आपके पास पढ़ने लगे। अब मौलाना रूम और अपने बच्चों, दोनों बच्चों और बाकियों के बच्चों सबके ऊपर तालीम देना, आपके मुरीदीन भी साथ हैं, मुरीदीन के बच्चे भी साथ हैं और अब तालीम शुरू हो। मौलाना रूम जो हैं इब्तदा ही से आपको तसव्वुफ, इब्तदा ही से औलिया कराम से मोहब्बत, बचपन ही से आपका लगाव दीन की तरफ। मौलाना रूम के वालिद ग्रामी आपके पहले उस्ताद, मौलाना रूम ये फरमाते हैं कि मैं बचपन ही से फजर की नमाज के अंदर इन्ना अतीना कल कौसर बड़ा पढ़ता था मैं, और जब मैं इन्ना अतीना कल कौसर पढ़ता था तो मैं रोता था, ये मेरी आदत बन गई। इन्ना अतीना कल कौसर फसल ले ले रबी को ना हर इन्ना शानी का होल अब तर, मैं फजर की नमाज में पढ़ता और मैं रोता रहता। एक दिन रोते रोते मैं बेहोश होकर गिर पड़ा और मुझे उसी में आवाज सुनाई दी, मुजाहिदा खत्म, मुशाहिदा शुरू। और आपके बेटे जो है मौलाना रूम के बेटे, जिनका नाम, उनका नाम भी बहाउद्दीन है, अब्बा का नाम भी है और बेटे का नाम भी आपने बहाउद्दीन रखा, वो कहने लगे कि मेरे वालिद ग्रामी मौलाना रूम ये कहा करते थे कि पांच साल का था मैं था तो मेरा नफ्स मर गया था,
अब आप खुद बताइए, हमारे नफ्स जाके कहीं 40 साल में भी नहीं मरते। मैं 5 साल का था तो मेरा नफ्स मर गया था, तो मैंने फिर अर्ज की, अब्बा हुजूर फिर इतने मुजाहदे क्यों किए? कहने लगे, ये नफ्स बड़ा अय्यार है, किसी और तरफ से हमला ना कर दे, इसलिए मैं मुजाहदे करता रहता था। देखा आपने, 5 बरस की उम्र में नफ्स मर गया। तो पहले उस्ताद जो हैं मौलाना रूम के, उनके अब्बा हैं बहाउद्दीन, उनके अब्बा का नाम भी बहाउद्दीन है, सुल्तान उलामा बहाउद्दीन। उसके बाद दूसरे बड़े उस्ताद जो हैं वो सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह, ये हैं दूसरे बड़े उस्ताद। सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह जो है, इन्होंने बचपन में आपकी परवरिश भी की है और आपको पढ़ाया भी है। और ये सैयद बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जो है, ये मुरीद खास और शागिर्द भी हैं सुल्तान उलामा बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, यानी मौलाना रूम के अब्बा के। तो सैयद बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मौलाना रूम जब छोटे थे तो मैं इनको अपने कंधे पर बिठा लेता था, और जब मैं कंधे पर बिठाता था तो फिर क्या होता था, आलम जज्ब में और वजद में मैं इनको अर्श के ऊपर ले जाता था। तो जो बच्चा बचपन में ही अर्श की सैर कर रहा है, बड़ा होकर उसका आलम क्या होगा? ये सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह का कौल। जब तक आपके वालिद ग्रामी जो हैं वो जिंदा रहे, उनके मुरीदीन और औलिया कराम से आप फैज लेते रहे। ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह, तज़किरतुल औलिया जिनकी किताब है, उनसे भी मुलाकात करवाई, लेकिन तब आपके वालिद ग्रामी ज़ाहिरी तौर पर जिंदा थे। और उन्होंने मसनवी असरार नामा जो है वो अता फरमाई थी मौलाना रूम को। तो मौलाना रूम फरमाते हैं कि मैंने ताबद उसे संभाल कर रखा जो उन्होंने मुझे किताब अता फरमाई थी। फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह जब तक वालिद ग्रामी जिंदा रहे, ये उनसे पढ़ते रहे। जब वालिद ग्रामी दुनिया से तशरीफ ले गए तो अब सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह ने इनकी परवरिश और तवज्जो के साथ शुरू कर दी। मौलाना रूम के वालिद ग्रामी का इंतकाल 629 में हो गया। जब आपका विसाल हो गया तो उससे कबल ही सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह जा चुके थे, तिरमिज अपने शहर के अंदर जा चुके थे। तो जब आपके वालिद ग्रामी का विसाल हुआ तो आप फिर पढ़ने के लिए निकले, आप शाम की तरफ गए, दमिश्क की तरफ गए, वहां पढ़ रहे थे। तो उसके बाद आप वापस आए तो लारंद के अंदर आपने कायम शुरू किया, वहां रहने लगे। लारंद में जब आपने कायम किया तो सैयद बुरहानुद्दीन तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह एक दिन आलम जज़ब में है, जुमुआ का वक्त है, चाश का टाइम है, एकदम से बुलंद हुए, खड़े होकर कहने लगे हमारे पीर का विसाल हो गया है, अब हमें चलना चाहिए। तो वहां से ये चल पड़े और ये खुद भी आलम जज्ब में रहते, इस्तिग़राक के अंदर उसी कैफियत के अंदर ये रहते, तो वहां से ये चल पड़े। चले तो पहुंचते पहुंचते तकरीबन इनको साल लग गया। तो जब ये कोनिया में पहुंचे तो मालूम हुआ कि मौलाना रूम तो यहां नहीं है, वो तो लारंद में है। तो आपने कोनिया पहुंचकर 2 खत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह को लिखे, कहने लगे वो जगह रहने के काबिल नहीं है, आप वहां से आ जाओ। एक खत लिखा, 2 खत लिखे। जब मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह को सैयद बुरहानुद्दीन तिरमिज़ी रहमतुल्लाह का खत पहुंचा, आपने खत क्यों मा? क्यों? इसलिए कि बचपन में इन्होंने पाला है। तो आप वहां से फिर चल पड़े। जब वहां से चले तो सीधा आए सैयद बुरहानुद्दीन तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात हुई। उन्होंने आते ही फरमाया, बेटे तेरे वालिद ग्रामी ने मुझे कुछ दिया था, वो मैं तुम्हारे सुपुर्द करना चाहता हूं, चलो तैयार हो जाओ लेने के लिए, लेकिन उससे पहले तुम्हें 120 दिन जो है वो बैठना पड़ेगा। कमरे के अंदर बंद कर दिया, अंदर मौलाना रूम को बिठा दिया। ये मौलाना रूम के आगाज हो गया। 40 दिन के बाद सैयद बुरहानुद्दीन तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अंदर दाखिल हुए तो देखा कि यूं मौलाना रूम जो है वो टिकटिकी लगाए देख रहे हैं, इस्तिग़राक के अंदर है। अब वापस आ गए, फिर 40 दिन के बाद अंदर गए तो देखा कि आप नमाज पढ़ रहे हैं और अल्लाह की बारगाह में रो रहे हैं। सैयद बुरहानुद्दीन फिर वापस आ गए, 40 दिन के बाद फिर गए, जाके देखा। अब जब अंदर दाखिल हुए तो मौलाना रूम उनको देख के मुस्कुरा रहे थे, तो सीने से लगा के कहने लगे कि ज़ाहिरी इलम में तो तुमने कमाल हासिल किया, जाओ आज के बाद बातनी इलम में भी तुमने कमाल हासिल कर लिया। अल्लाहु अकबर जल्ला शान। तो सैयद बुरहानुद्दीन तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने जो चीज़ें थी वालिद ग्रामी से ली हुई वो उनको जब दे दी तो कहने लगे मैं अब कैसरिया वापस जाना चाहता हूं। तो मौलाना रूम कैसे इनको जाने देते, अब्बा की निशानी है। क्या मतलब? यानी अब्बा के मुरीद हैं और बचपन में पाला है, कैसे जाने देते? कहते नहीं नहीं आप रुको, बड़ी मन्नत बिन्नत समाजत की। तो एक दफा कुछ देर के लिए रुक तो गए, एक दफा खच्चर पर बैठकर सैर कर रहे थे कि ऐसे ही खच्चर को भगा के निकल गए। और जो ही खच्चर को भगाने लगे
तो एकदम से ऊपर से नीचे गिर गए और पांव की हड्डियां टूट गई। मौलाना रूम को मालूम हुआ, मौलाना रूम इनको लाए, तिमारदारी इनकी की, और आप जो है वो हाथ फेरते पांव के ऊपर और उसे दबाते भी, अल्लाह ताला ने उनको शिफा दे दी। लेकिन वो कहने लगे मुझे कैसरिया जाना है, तुम मुझे जाने दो। तो मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ठीक है आप जिद करते हैं तो आप तशरीफ ले जाइए। अब आप जा रहे हैं यहां से, कोनिया से निकल के आप चले गए। अब जब गए तो कैसरिया में पहुंचे, वहां जाकर आपने मुजाहिदा शुरू कर दिया पहाड़ी के ऊपर। आपकी शोहरत हुई, लोग आपके करीब आने लगे, वहां का जो वजीर था वो वजीर भी आपका मुरीद हो गया। आपका जब मुरीद हुआ तो उसने वहां की बड़ी मस्जिद के अंदर आपको खतीब व इमाम मुकर्रर कर दिया कि हुजूर यहां नमाज पढ़ाया करें। तो सैयद बुरहानुद्दीन तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह जब नमाज पढ़ाने के लिए खड़े होते, जोहर की नमाज पढ़ाने खड़े हुए, कयाम के अंदर ही घंटा लगा दिया, सजदे में गए सजदे में घंटा लगा दिया, इशा की नमाज में खड़े हुए तो पता चला कि रुकू के अंदर ही जो है वो दो तीन घंटे गुजर गए। ये मैं आपको अंदाजा बता, यानी तवील कर दिया उसे, पीछे बंदे जो है वो रुकू करें, आलम इस्तिग़राक में चले जाते। फिर एक दिन खुद ही कहने लगे, जो पीछे मुक्तदी थे उनसे कहने लगे देखो तुम कोई अपने लिए अच्छा सा मौलवी तलाश कर लो, मैं आलम इस्तिग़राक में चला जाता हूं, मैं कोई ठीक मौलवी नहीं हूं। लेकिन आफरीन है उन लोगों के ऊपर भी। कहने लगे हुजूर आप जो एक रकात पढ़ाते हो ना वो दूसरों की हजार रकातों के बराबर है। अल्लाह अकबर। फिर आपका वक्त आ गया तो आपके लिए कमरा बनाया हुआ था, आपने अपने खादम से यह कहा कि जाओ पानी लेकर आओ। पानी लेकर आए तो फरमाया अंदर रख दो। अंदर रखने के बाद फरमाया कि जाओ जाके बाहर ऐलान कर दो सैयद गरीब का इंतकाल हो गया है। आप अंदर गए, खुद ही वजू किया, गुसल किया, कपड़े पहने, चारपाई पर लेट गए। जब चारपाई पर लेटे तो कहने लगे अल्लाह जो अमानत दी थी वो ले ले। उसी वक्त रूह कफ़ से अंसरी से परवाज कर गई, कोराम बरपा हो गया भाई, सैयद साहब का इंतकाल हो गया है। उमरा शुराफा फुजला सब वजीर सब आ गए और रोए, सब लोग रो रहे हैं और आपको उसी जगह के ऊपर जो है वो दफना दिया गया। लोगों ने यह चाहा कि हम बड़ा गुंबद बना दें, वजीर था आपका वजीर आपका मुरीद, गुंबद जब बनाया तो गिर गया। फिर कहा चलो इसको दीवारें तो बना दें और उन्हीं को फिर बुलंद कर देते हैं, वो दीवारें भी गिर गई। जो चीज भी पुख्ता बनाए वो गिर जाए। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह को मालूम हुआ तो आप रवाना हुए कैसरिया की तरफ और चहलम में आप वहां पहुंच गए। जब वहां पहुंचे तो लोगों ने कहा कि वो सैयद बुरहानुद्दीन तिर्मिज़ी कुछ अशिया छोड़ गए थे, तो आप ही हकदार हैं, वली आप ही हैं, तो वो चीज़ें हम सब आपके हवाले करते हैं। आपने वो जो तबरुकात वो छोड़ कर गए थे उन्हें देखा, उनमें से कुछ चीज़ें ऐसी थी, आपने वो चीज़ें वजीर को शमसुद्दीन जो उनका मुरीद था उसे दे दी, कहा ये तबरुक तुम रख लो और कुछ चीज़ें जो हैं वो आपस वापस आप ले गए। मौलाना रूम ने दो शादियाँ जो हैं वो की, एक का निकाह आपके वालिद ग्रामी लारंद में जब कयाम पजीर थे तो खुद उन्होंने करवाया। ख्वाजा शरफुद्दीन समरकंदी की ये साहबजादी हैं गोहर खातून जिनके साथ आपका निकाह हुआ। अल्लाह ताला ने दो बेटे इनसे अता फरमाए, बहाउद्दीन एक का नाम रखा और एक का नाम जो है वो अलाउद्दीन रखा। ये अलाउद्दीन नाखलफ हुए, बाद में रब्ता आपका कट गया, इन्होंने शमस तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह की मुखालफत की। बहाउद्दीन जो है वो आपके जानशीन बने और दूसरी शादी आपने की उनसे। अल्लाह ताला ने आपको एक बेटा अमीर आलम के नाम से मशहूर हुए, बड़े ताजिर बने और एक बेटी अता की मलका खतून। दो शादियां आपने की, ये शादियां जो हैं वो पहले हो चुकी। अब इनकलाब जो है वो कब आया? सबसे बड़ा इनकलाब जो है वो आपकी जिंदगी के अंदर तब आता है जब शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात होती। उससे पहले, इनसे मुलाकात करने से पहले आपकी 38 साल जिंदगी है और इस जिंदगी के अंदर आप सिर्फ एक आलिम हैं, जय्यद आलिम, मुफ्ती हैं, स्कॉलर हैं, बहुत बड़े अल्लामा हैं। इस और इतने बड़े अल्लामा हैं, सारा रूम जो है, कोनिया सारा जो है वो आपकी इज्जत करता है और जब आप सवार होकर चलते हैं तो लोग अपने हाथ जो है वो यूं आगे करते हैं नीचे उतरने के लिए भी, कि आप हमारे हाथ पर अपना पांव रख के नीचे उतरिए। जब चढ़ने लगते हैं तो भी हाथ नीचे रखते, हर एक आपकी इज्जत करता है। एक दिन फिर इनकलाब बरपा हो गया। शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अल्लाह से दुआ मांगते हुए, आप परवरदिगार आलम बता वो कौन है कि जो मेरे असरार और रमूज को अपने लफ्ज देगा, वो कौन है? कहा कोनिया चले जाओ। तो शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अब कोनिया की तरफ जो है वो रवाना हुए।
कोरिया की तरफ रवाना हुए, आपने आपकी आदत यह थी कि आप जहां जाते थे सराय में कयाम करते थे इनके अंदर, और सराय में जो कयाम करते तो आप बड़ा ताला दरवाजे के ऊपर लगाते, दिरहम का ताला लेकर लगाते हैं बड़ा ताला, और अपने सर के ऊपर भी बड़ी पगड़ी पहनते, और बड़ी पगड़ी पहनने के बाद वो जो बड़े ताजर होते थे वो क्या करते थे कि वो जो इसका एक पल्लू होता है ना उसके साथ वो अपनी चाबी बांध लेते थे पगड़ी के पल्लू के साथ। ये अलामत होती थी, बहुत बड़ा ताजर है। तो शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह भी इसी तरह ही करते, वो उसके साथ चाबी लटका लेते, पता चलता बहुत बड़े ताजर हैं। तो कमरे के अंदर होता क्या, चटाई प्याला ये चीजें अंदर होती, एक टोपी और एक ईंट जिसको तकिया बना लेते थे, बस ये चीजें होती थी अंदर। तो आप जाकर वहां जब ठहरे तो सराय के बिल्कुल सामने जो है वो लॉबी, आप तो अंदर होती है ना, तब बाहर होती थी, लोग बाहर बैठते थे। अब बाहर बैठे कि मौलाना रूम रहमतुल्लाह को गुजरते हुए देखा और लोगों की अकीदत और मोहब्बत को जब देखा, फरमाया जब मिल गया उनके बारे में पूछकर आप उनके मदरसे में चले गए। 60 साल उम्र है तब इनकी शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह की, और 38 साल उम्र है मौलाना रूम रहमतुल्लाह की। मदरसे में जाके देखा आप पढ़ा रहे थे उस वक्त, तालाब के किनारे पे बैठे हुए, तो शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह आप उनके पास जाके खड़े हो गए। तो उनके पास किताबें पड़ी हुई थी जो उनकी अब्बा की लिखी हुई, कुछ उनकी अपनी है और कुछ वो किताबें बड़ी नायाब हैं कि जो कहीं से लाई, लेकिन आपको मालूम है कि उस दौर में सारी किताबें जो है हाथ से लिखी जाती थी। उन्होंने फरमाया ये क्या है, तो मौलाना रूम पढ़ा रहे थे तवज्जो नहीं दी, बस यही कहने लगे एक एक नज़र सर से किसी नजर डाली, फरमाया उन्हें समझा कोई दरवेश बाबा है, कह लगे तुम नहीं जानते इसे। अच्छा, शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह पानी के अंदर उतर गए, तालाब था ना, तालाब के अंदर उतर गए, तालाब के अंदर उतरे, दोनों यूं बाजू करके सारी किताबें अंदर गिरा दी, वो जिनके पास किताबें पड़ी हुई थी वो यूं पकड़ के सारी पानी के अंदर, तो पानी के अंदर तो खुद ही खड़े थे, तालाब के अंदर गिरा दी। जब गिराना था अब आंख खुली, बोला फरमाया ये क्या किया, जब आपको गुस्सा आया फरमाने लगे मेरे वालिद गिरामी की लिखी हुई किताबें और इतनी नायाब किताबें तुमने पानी के अंदर फेंक दी। आपने जब यह कहा तो तुलाबा भी उठे, करीब था कि मारने लगे, यूं पानी में तो आगे ही खड़े थे, यूं नीचे आप झुके, झुक के किताब उठाई, फरमाने लगे ये लो, दूसरी ये लो, तीसरी ये लो, चौथी ये लो। अब मौलाना रूम किताब पकड़े, तो किताब जब पकड़ी जाए पानी से निकली है तो फिर तो कतरा निकलना चाहिए ना, पानी के कतरे निकलने चाहिए क्योंकि पानी से किताब आई है, लेकिन आप जब यूं करके देते तो बीच में से धूल निकलती। वो उनकी हाथ की लिखी जो पास किताबें थोड़ी सी रखी हुई थी वो जब आप पकड़ा चुके तो आप पानी में से बाहर आ गए, बाहर आके चल पड़े। मौलाना रूम कहने लगे बाबा रुको ये क्या था, ये क्या किया, कहा ये वो है जो तुम नहीं जानते भाई, इतना निकल गए, जाके फिर सराय में जाके कयाम कर लिया और वेट करने लगे कि लाजमी यहां से गुजर होगा। तो मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फिर एक दिन वहां से गुजरे, आईना फरोशों के मदरसे से वापस आ रहे थे कि वहां से गुजरे। जब वहां से गुजरे तो शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह, एक जगह शम्सुद्दीन भी लिखा हुआ है, शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो आगे बढ़े, आगे बढ़ के लगाम को पकड़ लिया, लगाम को, लगाम को जब पकड़ा तो कहने लगे एक मसला तो बताना। मौलाना रूम ने भी देख लिया बाबा वही है, आप भी रुक गए, तुलाबा साथ थे, बंदे भी खड़े हो गए, मतलब ये बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह बड़े हैं या हुजूर पाक बड़े हैं। मौलाना रूम ने कहा बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह छोटे हैं, हुजूर पाक बड़े हैं। तो कहा अगर हुजूर पाक बड़े हैं तो फिर ये बायजीद बस्तामी ने सुबहानी माज़ मशानी क्यों कहा, आना सुल्तान सलातीन क्यों कहा, और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अल्लाह मैं तुझे तेरी मार्फत पहचान नहीं सका, जैसे हक है। तो आपने जब जवाब दिया, आपका जवाब जो ये था कि उनकी प्यास मुख्तसर थी एक घूंट में पूरी हो गई, और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यास समंदर भी पूरी नहीं कर सकते, भाई ये जुमला कहना था कि शम्स तबरेज़ी रहमतुल्लाह अलैह धर्म से नीचे गिर गए। मौलाना रूम ने फरमाया इनको उठाओ, उठा के मदरसा में ले चलो, तुलबा ने उठाया तो उठा के मदरसा में ले गए। तो मौलाना रूम ने उनका सर पकड़कर अपनी झोली में रखकर यूं झाड़ रहे, शम्स तबरेज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने आंख खोली, आपका हाथ पकड़ा, मदरसे से निकाला, लेकर चले गए। 40वें खुतबे के अंदर मैं डिटेल से इनके बारे में बयान कर चुका हूं, आप यूट्यूब पे जाके उसे सुन सकते हैं। एक अजीब सा आलम है अल्लाह अकबर जल्ला शान। तो आपको पकड़कर वहां से ले गए, कहां लेकर गए, शेख सलाहुद्दीन जरकूब की दुकान के अंदर ले गए, जरकूब
ये जो वर्क बनाते हैं ना उनको जरकूब कहते हैं, सोने चांदी के वर्क देखे ना, वो खीर के ऊपर लगाए जाते हैं। अंदर जाकर चिल्ले में बैठ गए, 6 माह तक अंदर बैठे रहे। कैन यू बिलीव, 6 माह तक किसी को परमिशन नहीं थी कि वो अंदर आ जाए। 6 माह तक शमसुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह और मौलाना रूम अंदर बैठे रहे, पीछे यूनिवर्सिटी 6 माह के लिए बंद। न वाज, न नसीहत, न तकरीर, न तालीम, न तदरीस, कोई शय नहीं, सब खत्म। 6 माह के बाद जो है, अब उस 6 माह के अंदर क्या हुआ? अभी चूंकि इब्तदा थी, किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही कि हो क्या गया, बस सिर्फ बातें ही जारी थी। वो एक बाबा आया था, पता नहीं वो कौन है, मौलाना रूम उसके अंदर साथ चले गए हैं। वो बाबा ने लगता है कुछ जादू कर दिया है, अच्छे भले थे मौलाना रूम, अब जैसी बातें जो कुछ हैं, लेकिन चूंकि इब्तदा है इसलिए कोई एक्शन नहीं ले रहा, बस सोच रहे हैं कि हो क्या रहा। और इतना मालूम है कि वो वहां आए हैं, अंदर हैं। अब मुखालफत जो है वो बढ़ने लगी, मौलाना रूम ने मदरसा को तर्क कर दिया। अब बस शमस तबरेजी, शमस जिधर वो जाते हैं इधर वो जाते, ये उनके पीछे पीछे। उसकी इसकी पादाश के अंदर लोग भी मुखालिफ हुए, तुलाबा भी मुखालिफ हुए, इवन कि आपका बेटा अलाउद्दीन वो भी मुखालिफ हो गए। ये एक ग्रुप बन गया शमस तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ। एक रोज मौलाना रूमी को शमस तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह ने, अब ये उनकी तरबियत शुरू हो गई, ये मैं वो बातें चंद बताने लगा हूं आपको कि जो शमस तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह ने उनको उनसे की और उनके साथ भी थी, ये जरा समाप्त कर लीजिए। एक दिन देखा शमस तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह ने कि मौलाना रूम अपने वालिद गिरामी की किताब पढ़ रहे हैं, आपने मना कर दिया। फरमा लगे जब तक मैं हूं तुम कोई किताब नहीं पढ़ोगे, तुम कोई किताब नहीं पढ़ोगे और कोई शायरी कोई चीज नहीं पढ़ोगे तुम। मौलाना रूम को दीवाने मुतनबी पढ़ने का बड़ा शौक था, आप उसे अक्सर पढ़ा करते थे। एक दिन दीवाने मुतनबी पढ़ते पढ़ते सो गए, ख्वाब में क्या देखते हैं कि मदरसा के उलामा और तुलाबा में झगड़ा हो रहा है। आप उस झगड़े को बंद करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो झगड़ा बंद नहीं होता। आप दिल बर्दाश्त होकर मदरसा से निकल जाते, जो ही आप बाहर निकलते हैं आपकी आंख खुल जाती, आंख खुलती है तो देखते हैं कि सामने शमस तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह खड़े। अभी ये कुछ बोले ही नहीं कि शमस तबरेजी रहमतुल्लाह कहने लगे जब दीवाने मुतनबी पढ़ोगे तो यही हाल होगा ना। तो ये इशारा था कि इसे छोड़ दो, लेकिन आपको शौक बड़ा था, आप उसे पढ़ते पढ़े थे। फिर एक दिन क्या हुआ कि मौलाना रूम ने फिर ख्वाब देखा कि शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह मुतनबी को पकड़कर घसीट रहे हैं और वो माफी मांग रहे हैं, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। आगे से मौलाना रूम खड़े हैं तो मुतनबी कहने लगा प्लीज मेरी जान छुड़ाओ शम्स तबरेजी से और आइंदा के बाद तू मेरा दीवान ना पढ़ना। उसके बाद मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने दीवाने मुतनबी नहीं पढ़ा। तो शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह ने सारी चीजें उनको छुड़ा दी जब तक कि वो तरबियत कर रहे। मौलाना रूमी ने सफेद अमाम पहनना शुरू कर दिया और रियाजत मुजाहदे में मशगूल हो गए। लोग जो हैं वो शम्स तबरेजी के मुखालिफ हो गए कि अच्छा भली अच्छी भली यूनिवर्सिटी चल रही थी, अच्छा भला काम चल रहा था, इस जादूगर बाबा ने आकर हमारे मौलवी साहब को छीन लिया। और हमेशा इनकी खलबत नशीनी रहती। एक दफा का वाक्य मैं आपको सुना देता हूं। घर के कमरे के अंदर ही शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह और मौलाना रूम, और शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह मौलाना रूम के जानों के ऊपर सर रखकर लेटे हुए। तो बीवी ने कहा मैं देखू तो सही बातें क्या करते हैं। तो मौलाना रूम की बीवी जो है वो रोशन में से देखने लगी। ये सुबह की बात है, यानी जब इशराक चाश के बाद की टाइम। अब वो देखने लगी तो देखती हैं कि शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह लेटे हुए 6 रिजालुल गैब, यूं 6 बंदे जो है वो उतरे। उतरते ही उन्होंने गुलदस्ते फूलों के आपकी बारगाह में पेश किए और दुजानों होकर मौलाना रूम की और शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह के सामने बैठे रहे। ये मौलाना रूम की जोजा मोहतरमा देख रही। फूल जब दिए, जोहर की नमाज का वक्त हुआ तो मौलाना रूम कहने लगे हुजूर उठिए नमाज पढ़ाइए। कहने लगे नहीं नमाज तुम्हें पढ़ा। तो जब नमाज पढ़ने के लिए उठे तो वो मौलाना रूम की जोजा मोहतरमा वो भी हट गई, नमाज पढ़ने के लिए चली गई। नमाज जब हो गई रिजालुल गैब चले गए। जब वो चले गए तो मौलाना रूम कमरे में आए घर, फरमान लगे आते ही वो फूल दिए अपनी जोजा को और कहा कि ये फूल जो है वो तुम संभालो, ये फूल अल्लाह ताला ने दिए और फरिश्ते लेकर आए और इन फूलों के अंदर बड़ी ताकत है, बड़ी तकवीयत है आंखों के लिए खासतौर पर।
वो फूल दे के चले गए तो जोजा मोहतरमा ने अपने बेटे बहाउद्दीन को कहा जाके पता तो करो कि ये फूल हैं क्या। अत्तार पंसारी की दुकान के ऊपर हकीम से तिब की जो दुकान होती है तबीबों की आप वो लेकर चले गए। वहां जब फूल दिखाए तो वो अत्तार कहने लगा मैंने अपनी पूरी जिंदगी के अंदर इस किस्म के फूल देखे ही नहीं है। करीब ही एक बहुत बड़ा ताजिर बैठा होता शरफुद्दीन के जो हिंदुस्तान भी जाया करता था और दूर दराज इलाकों से चीजें लाता था दवाइयां मेडिसिन जो बनाई जाती है वो कहने लगा ये फूल मैंने हिंदुस्तान में देखा है वहां के बागों में ये फूल मैंने देखा है। बस वो इतना पूछ के वापिस आ गए तो मौलाना रूम ने भी ये फरमा दिया कि अल्लाह ताला की तरफ से है और इससे आंखों को तकवीयत मिलती। तो सारी जिंदगी आपकी जोजा मोहतरमा ने उस गुलदस्ते को अपने पास रखा। एक दफा हाकिम वक्त जो है उसकी बेटी की आंखें जो है वो उनमें जब दर्द हुआ तो मौलाना रूम की जोजा मोहतरमा ने कुछ पत्तियां उसको दे दी ताकि उसकी आंखें ठीक हो जाए। ये मैंने आपको एक बात बतलाई सिर्फ इतना ही होता है कि महफिल में बैठे उनके खलबत नशीनी होती थी शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह तरबियत करते जा रहे असरार और रमूज देते जा रहे सब चीजें बंद पड़ी लोग जो है शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह की जान के दुश्मन हो गए बाबा की बेइज्जती करना शुरू कर दी सरेआम गालियां देने लग गए और आपका बेटा भी ये साथ में होता था। मौलाना रूम ने शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह की शादी कर दी थी ताकि ये जाए ना आप अपने खैमे में बैठे होते तो आपका बेटा जो है वो वैसे ही अंदर चला जाता बगैर इजाजत के और ये बहुत बड़ी चीज आज के दौर के लिए भी है पुराने जमाने में तो बहुत ज्यादा होती थी। शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह अंदर बैठे हुए और ये ऐसे ही चले जाते बिना इजाजत ही अंदर चले जाते और लोग तंग करते आपको। एक दिन फिर क्या हुआ शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह तंग आकर एकदम से चले गए गायब हो गए चुपके से चले गए। मौलाना रूम की उसकी जुदाई में दीवाने हो गए तड़पने लगे। एक साल के बाद जाके ये खत आया आपका खत आया एक साल के बाद और पता चला कि आप दमिश्क में शाम में हैं। तो मौलाना रूम ने क्या खूबसूरत जुमला कहा कहने लगे हाय उस शाम की सुबह हो कैसी होगी जिसमें हमारा शम्स रहता है। अब देखिए शाम और शम्स का इस्तेमाल कैसा किया 1247 ईस्वी अप्रैल के अंदर आपने एक खत लिखा शेर व शायरी में मंजूम खत लिखा और अपने बेटे को दिया और फरमाया जाओ ये जाके खत उन्हें दे देना। उसका मैं कुछ बात लाइनें सुना दूं आपको। कहने लगे आप जब से रवाना हुए हैं हम शहद से मोम की तरह जुदा हो चुके रात भर दिए की तरह सुलगते रहते हैं आप अपनी तवज्जो हमारी तरफ पलट दें आपकी मुलाकात के बिना समा हराम है फकत शैतानी अमल व मशगला है आपके बिना एक गजल नहीं कही जा सकती और आप वो हैं कि शाम और रूम आप पे फख्र करते हैं। और अपने बेटे बहाउद्दीन से ये कहा कि ये ले जाओ पैसे 1000 दिनार दिए और कहा ये सब कुछ निछावर कर देना उनके नालायन का रुख हमारी तरफ मोड़ दो और उन्हें लाजमी लेकर आना और अगर वो ये कहें कि मैं आज जाऊंगा तो छोड़ना मत कहना नहीं अभी चलिए। आपका बेटा दमिश्क में पहुंचे शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह को उसी जगह पे पाया जहां मौलाना रूम ने बताया था पैसे भी दिए खत भी दिया खत लेके मुस्कुराए खत को चूमा शम्सुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह खत को चूमा और फरमा पैसों की हमें जरूरत नहीं पैसे बांट दिए गए। कहने लगे आपको मौलाना रूम याद कर रहे हैं आप चलिए। कहने लगे अच्छा चलो चलते। अब दमिश्क से कोनिया की तरफ यानी तुर्की रवाना हुए ये तकरीबन 600 किलोमीटर बनता है। मौलाना रूम के बेटे जो हैं वो आपके साथ पैदल चलने लगे। शम्सुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह है क्या लगे तुम ऊपर बैठ जाओ कहा हुजूर ऐसे नहीं हो सकता ये हो ही नहीं सकता कि आका और बादशाह जो है वो सवार हो तो गुलाम भी सवार हो जाए नहीं गुलाम पैदल चलेगा। 600 किलोमीटर का सफर शम्सुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह के साथ मौलाना रूम के बेटे ने पैदल तय किया और जब कोनिया में दाखिल होने लगे मौलाना रूम बाहर निकलकर इस्तकबाल किया आपका। फिर वही तन्हाई और दीवाने दो लेकिन कोनिया पहुंचकर आपने तारीफ की आपके बेटे की कहा इस सफर के अंदर इसने पैदल चलकर जो हासिल कर लिया सारी जिंदगी भी लगा लेता इसे वो ना मिलता। फिर वही तन्हाई अब लोग जो हैं वो बास नहीं आए दूसरी मरतबा फिर तंग करना शुरू कर दिया सरेआम गालियां देते
بعض اوقات تو مار کٹائی تک بات نوبت آ جاتی. تو مولانا روم اور ان کے بچے بہاؤدین سے شمس الدین نے فرمایا اب کی بار میں غائب ہوا تو میں پھر نہیں آؤں گا, پھر دوبارہ تمہارے ہاتھ نہیں لگوں گا. تو یہاں بہت ساری روایات ہیں, ایک یہ ہے کہ آپ کو قتل کر دیا گیا, اور بیان یوں کرتے ہیں کہ آپ اندر بیٹھے ہوئے ہیں مولانا روم کے ساتھ, آواز دی باہر سے کسی بندے نے, تو آپ نے فرمایا بھائی ہمارا بلاوا آ گیا ہے, اب ہمیں قتل کر دیا جائے گا. تو آپ باہر نکلے تو آپ کو قتل کر دیا گیا. اس روایت میں مجھے کوئی وزن نہیں لگتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ مولانا روم کہ جو اپنی جان سے زیادہ شمس الدین تبریزی رحمۃ اللہ کو عزیز سمجھتے ہیں ان کو کہہ رہے ہیں شمس الدین, شمس تبریزی انہیں کہہ رہے ہیں کہ مجھے قتل کرنے کے لیے باہر آئے, تو مولانا روم اندر بیٹھے رہے. واہ کیا بات ہے, وہ اندر بیٹھے رہے, اٹھے ہی نہیں. کہ بھائی ان کی جان بچانی چاہیے تھی نا, اٹھ کے باہر جاتے. تو میری تحقیق یہی ہے کہ قتل نہیں ہوئے. اور دوسری دلیل یہ ہے کہ دو مرتبہ مولانا روم دمشق میں پھر گئے ہیں, تو ان کا جانا یہ بتلاتا ہے کہ قتل نہیں ہوئے, بس وہ غائب ہو گئے. اور یہ غائب ہونا ضروری تھا, مقالات کے اندر وہ خود کہہ چکے ہیں کہ مجھے 50 مرتبہ بھی اگر جدا ہونا پڑے تو میں جدا ہوں گا, کیونکہ میری جدائی جو ہے روم کو تڑپائے گی, مولانا روم کو تڑپائے گی, اور اس تڑپ کی وجہ سے اس کے اندر سے چیزیں نکلیں گی. تو آپ غائب ہو گئے, یہ بات یاد رکھیے گا. تو مولانا روم جو ہیں پھر اب جب غائب ہوئے تو پھر دوبارہ نہیں ملے, لیکن شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ اب جو غائب ہوئے تو پھر دوبارہ نہیں آئے. اب مولانا روم ان کی یاد میں تڑپتے رہتے, ان کی یاد میں تڑپتے رہتے, کبھی ادھر کبھی ادھر. ایک دن فرمانے لگے شمس تبریزی کی حکومت ساتوں آسمانوں کے پار تک ہے. کبھی آپ لوگوں کے ذہن میں یہ بات آئی ہے کہ مولانا روم شمس تبریزی کے دیوانے کیوں تھے, جبکہ یہ خود ان کا فتویٰ چلتا ہے, علامہ ہیں, شاہی خاندان ہے, زبردست دبدبہ ہے, اتنے طلباء ہیں, پھر یہ وہ بابا دیوانہ کلندر کے پیچھے کیوں چلتے تھے؟ کوئی بات تو ہوگی نا. تو آپ خود ہی فرماتے ہیں, کئی جگہوں پہ آپ نے فرمایا, کہتے ہیں یہ لوگ ان کے مقام کو نہیں سمجھے. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ مرتبہ عطا فرمایا تھا کہ وہ تقدیر کو بدل دیتے تھے, جتنی بھی مرضی مضبوط ہو وہ پھر بھی تقدیر کو بدل دیتے. اللہ تعالیٰ نے ان کا اتنا قرب تھا. شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کی گزارش پر اللہ تعالیٰ نے کئی لوگوں کی معروضات سماعت کی. ایک واقعہ میں آپ کی نظر کر دوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ مولانا روم ان کے دیوانے کیوں ہیں. شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک بہت بڑے کتب تھے, ولی اللہ تھے, کہ جن کے 1000 مرید تھے اور ہر مرید واصل تھا, یعنی قرب کے مقام پہ فائز تھا. اور وہ اللہ کا ولی, وہ کتب جو ہے وہ یا رب جب کہتا تھا تو اتنا درد تھا اس کی آواز کے اندر کہ آسمان اور زمین اور مافیا ہر شے یا رب اس کے ساتھ کہتی تھی, لیکن اللہ کی طرف سے اسے جواب نہیں آتا تھا اور وہ تڑپتا تھا, اسے ایک مقام چاہیے تھا. تو وہ کہتا یا رب یا رب یا رب, تو لبیک کی صدا اس کے کان میں نہیں پہنچتی تھی. وہ نور لپکتا تھا تو شمس تبریزی کے کان میں جا کے کہتا لبیک لبیک لبیک. تو شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ نے پھر عرض کی یا اللہ, وہ جو بندہ تجھے یا رب کہہ رہا ہے اسے جواب دے اور اس کو وہ قرب عطا فرما دے. آپ کا یہ کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قرب عطا فرما دے. کچھ میں تھوڑی سی چیزیں دے رہا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ مولانا روم ان کے دیوانے کیوں ہوئے. ایک دفعہ مولانا شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا کے پیر جو ہے, ایک جگہ سے گزر رہے ہیں, وہاں کا جو حاکم ہے اس کا بچہ اتنا کند ذہن ہے کہ اس کو حفظ نہیں ہوتا, اس کی یاداشت اس کی بڑی کمزور ہے. تو شمس تبریزی رحمۃ اللہ فرمانے لگے بچہ میرے حوالے کرو. آپ اسے پڑھانے لگے, ایک دن کے اندر ایک پارا آپ حفظ کروا دیتے تھے, 30 دن کے اندر پورا قرآن مجید یاد کروا دیا اسے. اللہ اکبر جل شان. مولانا روم فرماتے تھے کہ میرے استاد شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کو تذکیر جن, کہ جن ان کے قبضے میں تھے, تذکیر انسان اور تفسیر اسماء قدسی پہ وہ کمال حاصل تھا کہ کسی کو اور کو حاصل نہیں. شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ ایک دن وجد میں تھے تو جذب کے عالم میں گفتگو کر دی, کہنے لگے بایزید بستامی نے خربوزہ نہیں کھایا, کہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کاٹا کیسے ہیں. تو جذب کے عالم میں کہنے لگے, اور یہ انہی کا مقام ہے, ہم نہیں یہ جملہ کہہ سکتے, کہنے لگے جس کو یہ نہیں پتا کہ خربوزہ حضور نے کیسے کاٹا باقی علوم اس کے پاس کیسے ہوں گے, یہ انہی کا درجہ, ہم نہیں یہ جملہ کہہ سکتے. اب یہاں سے ان کا درجہ سمجھ لیجئے کہ کتنا بڑا درجہ ہے شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کا. آپ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ کا مشاہدہ آب و گل میں مت کرو, جان و دل میں کرو. یہ بڑی زبردست مثال ہے کہ لوگ دیکھتے ہیں اس میں بھی ہے, اس میں بھی ہر ہر میں ہے,
यही सुना ना आपने, हर हर में है, हर हर में है। नहीं, वो कहते हैं कि अल्लाह का मुशाहिदा आबो गिल में मत करो, आब पानी गिल मटी, आबो गिल में मत करो, जानो दिल में करो। एक जलसे में शमसुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह शिरकत की, आपको पता है जलसा दस्तार फजीलत, और जलसा दस्तार फजीलत में जब आपने शिरकत की तो कॉर्नर में जाके बैठ गया। तो वो क्या होता था कि पुराने दौर के अंदर जो भी मौलवी साहब आते वो आकर हदीस बयान करते थे, जैसे मौलाना सरदार रहमतुल्लाह अलैह, आपने सुना नाम उनका, सुना ये लालपुर, अब उसका नाम फैसलाबाद है। तो हमारा, हमसे पहलों का जो इम्तिहान होता था, हमारे इम्तिहान ज़रा थोड़े से मुश्किल हो गए। हमसे पहले जो लोग होते थे, मेरे वालिद ग्रामी या उनके वालिद इस तरह का, जो उनका इम्तिहान मालूम है क्या होता था, जब वो दोहरा हदीस पढ़ लेते, चलो भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूर की कोई हदीस सुना दो, हैं फला हदीस सुना दो, तो वह वो एक दो हदीस पढ़ते थे तो जलसा दस्तार फजीलत पगड़ी मिल जाती थी। उनको मालूम होता था उनके शागिर्द हैं कि इन्होंने कितना पढ़ा, कितने पानी में। तो जो भी आए, शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह जलवा फरमाए, जो भी आए, हद्दसना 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 हद्दसना, समझते आप, अगर आप किताब पढ़ेंगे ना हदीस की, तो उसमें जो रिवायत करते हैं ना शगिर्द उस्ताद से, फिर वो उससे, वो उससे, वो उससे, अपने उस्ताद से, हद्दसना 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 हद्दसना, फिर अनबी रदी अल्लाह। अच्छा, तो जो भी आए हद्दसना हद्दसना, शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह एकदम से खड़े हो गए। जब सारे मौलवी हद्दसना हद्दसना करें, आप खड़े हो गए, कहने लगे तुम तमाम के लोग बंदों का नाम ले रहे हो कि तुम में से ऐसा आदमी भी है कि जो ये कहे कि मेरे कल्ब ने अल्लाह से रिवायत की है। अल्लाह अकबर जल्ला शान, मैं ये बातें आपको बता रहा हूं कि कभी आपको गुफ्तगू करना पड़ जाए कि मौलाना रूम जैसा आदमी शम्स तबरेजी का दीवाना हो गया। तो ये बातें अब कुछ समझ आ रही, कुछ अंदाजा आपको हो रहा। अल्लाह अकबर जल्ला शान, मौलाना रूम इसलिए उनके दीवाने थे, हर वक्त उनकी याद में फिर तड़पते रहते, गलियों में फिरते रहते, काम सब छोड़ दिया आपने। कोई आदमी आके कहता कि मैंने शम्स तबरेजी को वहां देखा था, फरमाते अच्छा, अपनी कबा उतार के दे देते, जुबा उतार के दे देते, पौड़ी उतार के दे देते, जो चीज होती दे देते उसे। एक दिन क्या हुआ, एक आदमी ने आके कहा हुजूर मैंने शम्स तबरेजी को दिमश्क में देखा था। अच्छा, पगड़ी भी उतार दी, मोजा भी उतार के दे दिया, अबा भी, कमीज शर्ट तक उतार के दे दी। तो दूसरा बंदा बोल कहने लगा हुजूर ये तो झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है, इसने नहीं देखा। फरमाने लगे झूठ बोल रहा है तभी तो कपड़े दिए हैं, झूठ बोल रहा है तभी तो कपड़े दिए हैं, अगर ये सच बोल देता मैं अपनी जान दे देता इसे, अगर ये शम्स तबरेजी के बारे में बताता कि सच बत, मैं जान दे देता। शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह फिर उनको नहीं मिले, गायब हो गए। क्यों? उनका मकसद ही सिर्फ तड़प थी कि वो एक दफा बेदार हो जाए। अब क्या हुआ कि आप उसी वजद में, उसी तड़प में और जज्ब में गलियों में यूं घूमते रहते थे, आपका रक्स होता था, घूमते रहते। एक दिन गली से गुजर रहे, उस गली के अंदर दुकान थी शेख सलाहुद्दीन जरकूब रहमतुल्लाह अलैह की। ये शेख सलाहुद्दीन जरकूब रहमतुल्लाह अलैह मुरीद हैं सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह के, और सैयद बुरहानुद्दीन तिरमजी रहमतुल्लाह अलैह ये मुरीद हैं मौलाना रूम के अब्बा के। तो गोया के शेख सलाहुद्दीन जरकूब रहमतुल्लाह अलैह हम मकतब हैं, हम सबक हैं, हम उस्ताद हैं। ये क्या, इन्होंने खुद को छुपा लिया था। और ये क्या करते थे, जरकूब समझते हैं कि वो नीचे रख के ना सोना या चांदी उसके वर्क बनाते, उसको कूटते, उसको मारते। मौलाना रूम इनकी दुकान के आगे से गुजरे थे, वो जो चोट पड़ रही थी उस चोट पर आपको वजद आ गया, आप वहीं रक्स करने लगे, रक्स कर रहे हैं। तो शेख सलाहुद्दीन जरकूब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने नौकरों से ये कहा चोट में कमी ना हो, बस कूटते जाओ, ये चोट ठक ठक कैसे लगती रहनी चाहिए। अब आपको पता कि ठक ठक, अब वो एक लिमिट तक उसको मारना होता है चांदी को और सोने को, उसके नहीं तो उसके बाद फट के वो टूट जाएगी, गिर जाएगी नीचे। सोना और चांदी जाया होता रहा, लेकिन वो जो चोट थी उसकी आवाज में कमी नहीं की, ना उसको बंद किया। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह रक्स करते रहे, करते रहे, करते रहे। जब आप रुके, फिर शेख सलाहुद्दीन जरकूब रहमतुल्लाह अलैह बाहर आए, मौलाना ने उनको सीने से लगा लिया। सीने से लगाया तो ये पढ़ते रहे, यके गंजे पदीद आमद अजीम दुकान जरकूबी, जहे सूरत जहे माना जहे खूबी जहे खूबी। न जाने मौलाना की नजर में क्या असर थी, शेख सलाहुद्दीन जरकूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सब कुछ बेच दिया, दुकान बेच दी, सब कुछ लुटा दी, और आपके साथ दीवाना वार चलने लगा।
ये शेख सलाहुद्दीन ज़रकूबी रहमतुल्लाह, अब जैसे महफिलें जमती थी शमसुद्दीन शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह, इसी तरह अब शेख सलाहुद्दीन ज़रकूबी रहमतुल्लाह की सर महफिलें जमने लगी, तन्हाई और गुफ्तगू। अब लोगों ने कहने लगे ये क्या जाहिल आदमी के साथ ये फिर बैठने लग गए हैं, आगे उसके साथ बैठते थे अब इसके साथ बैठने लग गए, मौलाना रू क्या ताल्लुक है इसके साथ। तो लोगों का मुंह बंद हो जाए तो मौलाना रूम रहमतुल्लाह ने शेख सलाहुद्दीन ज़रकूबी रहमतुल्लाह की बेटी सबिया से अपने बेटे का निकाह कर दिया। 10 साल तक महफिल जमती रही, फिर आप बीमार हो गए तो शेख सलाहुद्दीन ज़रकूबी रहमतुल्लाह ने 3 दिन के बाद फिर आपका विसाल हो गया। 10 साल इनके साथ जो है वो महफिल जमी। तो इनको आपने अपने वालिद ग्रामी के पहलू में दफन किया। इनके जाने के बाद फिर आपकी संगत जो है वो शेख हुसामुद्दीन के साथ होने लगी। ये हुसामुद्दीन जो हैं ये शम्सुद्दीन शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े ही अकीदतमंद मुरीद समझ लीजिए, हर वक्त आपकी खिदमत में रहते। तो एक दिन शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे देखो यार ये सादा खिदमत से कुछ नहीं चलेगा, कुछ करो। शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह ने यह कहा और साथ कहा अद्दीन इन द दराहिम। आप गए जितनी घर के चीजें थी वो बेची, पाक था वो बेचा, सामान था सब बेचा, सारी दौलत इकट्ठी करके लाके आपके कदमों पे निछावर कर, और आंखों से आंसू जा रही और रोते जाते। कहा रोते क्यों हो? कहा रो इसलिए रहा हूं कि बादशाह ने इस फकीर के नजराने को अपनी बारगाह में कबूल कर लिया। तो शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह ने फरमाया जाओ, ऐसे मकाम पर पहुंच गए हो कि औलिया भी रश्क करेंगे और तेरा नाम रहती दुनिया तक रहेगा। और वाकई वो मौलाना रूम ने इनको अपना जानशीन बनाया, बेटे को जानशीन नहीं बनाया, इससे अंदाजा लगा लीजिए। हालांकि मौलाना रूम अपने बेटे बहाउद्दीन उनके इल्म में उनके अदब में और उनके कमाल में कोई कमी नहीं, लेकिन ये दुआ है शम्सुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह की कि आपने हुसामुद्दीन को अपना जानशीन बनाया, बहाउद्दीन को नहीं बनाया। तो मसनवी लिखने का सबब क्या बना? अब आ जाइए, ये जो कुछ अरसा है ना शम्सुद्दीन शम्स तबरेजी रहमतुल्लाह के साथ का, फिर शेख सलाहुद्दीन ज़रकूब रहमतुल्लाह के साथ का, फिर हुसामुद्दीन के साथ पहले इब्तदाई साल जो है, इसमें मसनवी नहीं लिखी गई। मसनवी लिखने का सबब क्या बना? ये हुसामुद्दीन सबब बने। एक दिन कहने लगे, कहते हैं हुजूर हकीम सनाई का लोग कलाम पढ़ते हैं, ये भी बहुत बड़े बलियाला गुजरे हैं, फरीदुद्दीन अत्तार की मंतक उतैर पढ़ते हैं, मुसीबतनामा मसनवी बड़ी पसंद करते हैं, हुजूर आप भी कुछ ऐसा लिखिए ना, इस तरह की मसनवी आपको भी लिखना चाहिए। तो मौलाना रूम ने क्या किया कि यूं अपनी पगड़ी उतारी और बीच में से एक कागज निकाला, उसके ऊपर 18 अशआर लिखे हुए थे। देखिए कहने लगे आपके कहने से पहले मैं लिख लाया हूं, सुनो पढ़ो। बस उस दिन से फिर सिलसिला शुरू हो गया। ईशा की नमाज पढ़ने के बाद मौलाना रूम रहमतुल्लाह उसामुद्दीन बैठते और बैठकर वो लिखवाते जाते, ये लिखते जाते। उसके बाद फिर उसामुद्दीन जो है वो पढ़ते बुलंद आवाज के साथ मसनवी को। ये था सिलसिला शुरू हुआ। बीच में क्या हुआ कि फिर आपकी जोजा मोहतरमा का इंतकाल हो गया। जब इंतकाल हुआ तो 2 साल तक मसनवी स्टॉप हो गई, रुक गई। उसके बाद फिर मुद्दतें मसनवी ताखीर शुद, क्योंकि मुद्दत के लिए ये बंद होगी। उसके बाद फिर दोबारा से जो है वो फिर सिलसिला जो है वो शुरू हुआ, फिर ख़त्म नहीं हुआ कि जब तक 6 दफ्तर मुकम्मल नहीं हो गए। अब इसमें कितने अशआर हैं मसनवी शरीफ के अंदर, किसी ने 27,000 लिखे, किसी ने लिखा 25,577 हैं, किसी ने लिखा 26,000 हैं। खैर, तो आपकी मसनवी पूरी दुनिया के अंदर मशहूर हो गई, तकरीबन जवानों के अंदर मसनवी शरीफ का जो है वो तर्जमा किया गया। अमेरिका के अंदर एक साहब हैं, उन्होंने 50 साल मसनवी सीखने में लगाए हैं, उसके बाद उसकी 22 जिल्दें लिखी हैं मसनवी शरीफ के तर्जमे में अमेरिका के अंदर। 1995 के वस्त में यूनिवर्सिटी ऑफ जॉर्जिया के प्रोफेसर खोलमन बार्क ने रूमी मौलाना रूम की गजलों का तर्जमा किया, ये 1995 के अंदर। फिर उसके बाद योगा के गुरु और नावल निगार ने 2000 के अंदर दीपक चोपड़ा उसका नाम है, हॉलीवुड के मुमताज गुलकारों के साथ मिलकर उसने, उसमें मैडोना भी हैं, फिलिप मार्टन शेन भी है, जैसे और भी लोग हैं, सारों ने मिलकर फिर पहले उसने सादा लैंग्वेज में उसका तर्जमा किया, ये जो आम यहां बोली जाती है, आपको पता है कि यहां की इंग्लिश जरा थोड़ी सी इंग्लिश में डिफरेंट है। तर्जमा करने के बाद उसको फिर गाया इन्होंने, वो एक सीडी बनाई गई,
तो हॉलीवुड के अदाकारों ने जब वो सीडी जो है वो गाई तो उसका नाम रखा गया वो जो सीडी थी गिफ्ट ऑफ लव। ये गिफ्ट ऑफ लव जो है ये अब फिर लोगों के घरों तक पहुंची। तो मौलाना रूम जो है अमेरिका के अंदर हॉलीवुड के जरिए से दाखिल हो गए, लोगों ने जब उनको सुना तो पागल हो गए। तो आप जानते हैं कि 2007 को, ये जो 2007 गुजरा, यूनेस्को की तरफ से मौलाना रूम का साल करार दिया गया और यूनेस्को ने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस करवाई मौलाना रूम के ऊपर। अफगानिस्तान से, ईरान से, तुर्की से बड़े बड़े स्कॉलर मंगवाए गए, इंटरनेशनल समा हुआ। तो 2007 को अमेरिका, और अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा बिकने वाला जो शायर है वो मौलाना रूम है। ये सब सुन लीजिए आप कि सबसे ज्यादा जिस शायर को खरीद के पढ़ा जाता है वो मौलाना रूम है अमेरिका के अंदर। और इस वक्त आप जाके चेक कर लीजिए, मैं ताइवान के एक स्कॉलर वो और उसे सुन रहा था, वो मौलाना रूम की गजलें जो है वो पढ़ रही। तअज्जुब की बात ये होती है कि जो हमारे लोग हैं हम उन्हें नहीं पढ़ते, दूसरे लोग उनको पढ़ते। मैं रेकमेंड करूंगा आपको, आप मसनवी शरीफ जरूर पढ़िए, वैसे किताबें भी लिखी लेकिन किताबों में मनाकब रूमी रियाज साहब की किताब बड़ी अच्छी किताब है, उसे जरूर पढ़िए, आपको मालूम होगा कि मौलाना क्या शह है। मौलाना रूम जो है अल्लाह अकबर जल्ला शानहु, मसनवी शरीफ जब आपके दौर में पढ़ी जाती कुछ लोग तवज्जो देते कुछ लोग तवज्जो नहीं देते, और आपके सामने जब मसनवी शरीफ पढ़ी जाए, आप खुद पढ़ रहे हो तो बड़े ध्यान से पढ़ा करें। हुसामुद्दीन कहते हैं एक दिन मौलाना रूम से कहने लगे कि जब मसनवी पढ़ी जाती है जो लोग तवज्जो नहीं देते और नफरत करते हैं तो मैंने उनको देखा है कि आसमान से फरिश्ते उतरे हैं, उनके हाथ में तलवारें हैं, उनके ईमान की जड़ों को काट रहे हैं। फरमा लगे हाँ बिल्कुल तूने सही देखा है, जो मसनवी शरीफ से नफरत करता है तो ध्यान से सुनता नहीं है उसका हाल यही होगा, उसको घसीट कर दोजख में दाखिल कर दिया जाएगा। तो इसलिए आप अपनी जिंदगी के अंदर मसनवी शरीफ कहीं पढ़ी जा रही हो तो ध्यान से सुना करें, खुद भी पढ़ें उसे, आपकी आपकी गुफ्तगू में निखार आ जाएगा और आप खुद फील करेंगे कि मुझे कुछ चीज हासिल हुई है। मौलाना रूम का किरदार सिर्फ यही नहीं है कि वो शायर ही थे, वो किरदार भी उनका बड़ा जबरदस्त। शब्बेदारी ऐसी चीजें हासिल नहीं होती, कुछ हाथ नहीं आता बे आहे सहर का ही। मौलाना रूम जागा करते थे रात, वैसे तो समा के अंदर रात पूरी गुजर जाती लेकिन जब आप कभी महफिल में बैठे होते तो आपकी वजह से दूसरे लोग भी जागते रहते, लेकिन आपको ख्याल आ जाता यार ये मेरी वजह से जागेंगे बीमार हो जाएंगे, तो आप क्या करते यूं सिमट कर दीवार के साथ लग जाते, दीवार के साथ लग के अपने घुटने जो हैं वो बिल्कुल यूं सीने के पास करते और सर को झुका लेते, दूसरे समझते कि सो गए तो वो भी सो जाते, जब वो सो जाते एकदम से आप आंखें खोलते और खड़े होकर फिर इबादत शुरू कर देते। तो शब बितारी ये बहुत जरूरी होती है, तो आप रात भर आप जागते। सायमुद्दहर और कायमुल्लह रोजा आप रखते 20-20 दिन, बाजू का तो ऐसा होता कि 20-20 दिन गुजर जाते, 30-30 दिन गुजर जाते कुछ नहीं आप खाते, क्योंकि आपका ये कौल है। आप फरमाते थे कि आदमी के पेट में सांप होते हैं, एक लुकमा कम करेगा तो 1000 सांप मर जाएंगे, दो लुकमे कम करेगा तो 2000 सांप मर जाएंगे, तीन लुकमे कम करेगा तो 3000 सांप मर जाएंगे, और अगर एक लुकमा एक्स्ट्रा खाता है तो 1000 सांप और पैदा हो जाएंगे, इस तरह समझाया आपने। तो आप फरमाते हैं कि मेरा जो पेट है मेदा कैसे होता है, कहने लगे देखो जब आप अपने स्टमिक को भर लेते हो तो फिर तुम सुस्त हो जाते हो, वो कैसे, कहते हैं कि स्टमिक इस तरह है जैसे एक जानवर और जानवर की कमर और कमर पूरी जख्मी, तो जब किसी जानवर की कमर जख्मी हो, जैसे आपको मैं मिसाल देता हूं घोड़े की कमर जख्मी हो, आप उसके ऊपर सामान लाद दें तो क्या होगा, उसकी रफ्तार स्लो हो जाएगी। तो स्टमिक बिल्कुल इसी तरह है जैसे घोड़े की कमर या जानवर की कमर और जख्मी हो और उसके ऊपर खाना डाल दो तो तुम सुस्त हो जाएगा। तो फिर आप सायमुद्दहर और कायमुल्लैल रात को खड़े रहते और दिन को आप रोजा रखते, और ईशा की नमाज के बाद खड़े हो जाते इबादत के लिए, बाजुकात ऐसा होता पूरी एक रकत के अंदर पूरी रात गुजर जाती, तो आप खुद कहा करते थे बखुदा खबर न दारम चु नमाज मी गुजारम कि तमाम शुद्ध रकूए के इमाम शुद्ध फुलान, नमाज का पता ही नहीं चलता कि रुकू पूरा हुआ, इमाम कौन है। आलम इस्तिग़राक के अंदर यूं ही रात गुजर जाती और नमाज छोड़ते नहीं थे, शदीद सर्दी के अंदर भी नमाज पढ़ते और कभी कभी तो बुलंदी छत के ऊपर चढ़ जाते
वो शदीद सर्दी में नमाज पढ़ते, एक दफा आप नमाज पढ़ रहे हैं आपकी आंखों से आंसू जा रही हैं और आंसू जो है इतनी सख्त सर्दी थी कि आंसू आंख से निकल के दाढ़ी मुबारक में जब अटका तो सर्दी की वजह से जम गया। अल्लाह अकबर जल्ला शान। ज़ुहद और कनात कितनी थी। उमरा आपको फतूहात में, ये जो औलिया कराम को नजराना दिया जाता ना आज के दौर में, हम उसके नजराना कहते हैं, वो फतूहात कहा करते थे, उसे वो फतूहात कहते हैं, वो फतूहात वो नजराना जो देते थे आप नहीं लेते थे, बांट दिया करते थे। जब शेख सलाहुद्दीन जब तक जिंदा थे उनके घर में भेज दिया करते थे, फिर उसामुद्दीन के घर में भेज दिया करते थे, थोड़ा सा कभी रखते, और जब कभी घर से खबर आती कि घर में कुछ नहीं है तो बड़े खुश होते, कहते आज दरवेशी की महक आ रही है। अल्लाह अकबर जल्ला शान। अक्सर आप वजद में रहे, जब मसनवी शरीफ आप लिखते थे ना अक्सर वजद में रहते, जज़्ब में रहते, बहुत दूर निकल जाते, और कव्वाल जब गाते आप कपड़े उतार के दे देते। आपका एक मुरीद था, उसने पूरा संदूक तैयार किया हुआ था कपड़ों का, जो ही आप अपने कपड़े उतारते उतार के दे देते यानी शर्ट और अबा, तो वो फौरन से आपको कमीज पहना देते। और आप किस तरह की कमीज सिलाते थे जिसके सामने से बटन खुले रहे, क्यों, जब कोई मांगने के लिए आए तो उतारने में दिक्कत ना हो, फौरन से उतार के उसको दे देते। अल्लाह अकबर। और आपकी गुजर बसर मौलाना रूम की कैसे होती, औकाफ से आपको 15 दीनार मिला करते थे माहवार फतवा नवीसी के लिए, आप फतवा लिख के दिया करते थे उसे। उमरा से नहीं मिलते थे, बहुत कम मिलते थे। एक दफ़ा एक अमीर आदमी मौलाना रूम के पास आया, आके कहने लगा हुजूर माजरा चाहता हूँ, बड़ा अरसा हो गया आपका दीदार करने के लिए नहीं आया। तो मालूम है आपने क्या कहा, आपने फरमाया माजरत मत करो, तुम्हारे आने की बनिस्बत तुम्हारे ना आने से हमें ज़्यादा खुशी होती है, तो माजरत करने की ज़रूरत नहीं। और आप क्या समझते हैं कि मौलाना रूम सिर्फ मसनवी लिखते थे, क्या आपने वाजो नसाए बंद कर दिए थे, तकरीरें करनी बंद कर दी थी, नहीं, वो सिलसिला बिल्कुल जारी और सारी था। जब आप आलम इस्तेगराक से बाहर आते तो फिर वाजो नसीहत भी करते और आप समझाते थे। एक दफ़ा आप तकरीर फरमा रहे, तकरीर कर रहे हैं कि बूढ़े आपके सामने बैठे हुए, एक नौजवान आया वो बूढ़े के आगे आके बैठ गया, आपने अपने वाज को स्टॉप किया, उसे समझाने लगे, कहने लगे उठो, इनसे उठ कर पीछे चले जाओ इनके। फिर आपने एक वाकया सुनाया, कहने लगे मौला अली शेरे खुदा रज़ी अल्लाह तआला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी दौर के अंदर फजर की नमाज़ पढ़ने के लिए घर से चले तो सहाबा किराम सुनन घर पढ़ के चलते थे, सुनन पढ़ी नमाज को मिलना था, गली से गुजर रहे हैं आगे एक यहूदी जा रहा है, अब वो बूढ़ा है, आपका मन चाहा कि मैं तेज़ी से चलूँ लेकिन कहा कि बेदबी होगी, बूढ़ा है चाहे जिस मज़हब का हो, आप आहिस्ता आहिस्ता चलने लगे। और वो बूढ़ा जब आगे गुजर गया मस्जिद करीब आई, आप मुड़ के अंदर गए तो उस वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू में थे, ये मौलाना रूम सुना रहे, उस हुजूर रुकू में थे, तो रुकू अगर खत्म हो जाता तो रकात खत्म हो जाती। अब रकत मौला अली ने मिलनी है तो अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा कि जाओ जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पर हाथ रख दो ताकि रुकू को तवील कर दे, ताकि मौला अली रुकू के साथ मिल जाए, रकत मिल जाए। क्यों, इसलिए कि मौलाना रूम फरमाते हैं कि फजर की पहली रकत को पाना 100 साल की इबादत से अफजल है, तो मौला अली 100 साल की इबादत को मिस नहीं करना चाहते। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू तवील कर दिया, मौला अली ने रुकू को पाया, रकत मुकम्मल हुई। बाद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा जिब्रील से क्या क्यों रुकू क्यों लंबा करवाया, कहा या रसूलल्लाह मौला अली ने एक बूढ़े की इज्जत की थी उसकी वजह से अल्लाह ने कहा कि इनको कहो कि रुकू लंबा कर दें ताकि मौला अली रकत को पा लें। तो अंदाजा कीजिए कि जब एक गैर मजहब बूढ़े की इज्जत करने का इतना अजर है तो जब हम मुसलमान की इज्जत करेंगे बूढ़े की तो कितना अजर मिलेगा। तो एक आम बूढ़े मुसलमान की इज्जत करने का अजर है तो हम औलिया कराम की तोहीन और बेइज्जती करते रहते हैं, उनकी इज्जत करने का कितना अजर मिलेगा। तो मौलाना रूम वाज़ो नसीहत भी करते, अल्लाह बड़ी बड़ी करामतें हैं आपकी। मैं गुफ्तगू को बड़ा समेट रहा हूं, तवील नहीं करना चाहता। करामतें आपकी, दिमश्क में एक जगह जब शमसुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह अलैह को मिलने के लिए जा रहे हैं, आपकी शोहरत तो हो चुकी थी ना, लोग तो आपको जानते थे आपके वालिद ग्रामी के हवाले से और आपको भी खुद भी जानते थे। एक जगह आपने कयाम किया तो गार के पास कयाम किया तो गार के अंदर बहुत से राहिब थे, राहिब जानते हैं ईसाइयों के अंदर जो लोग तरक़ दुनिया कर देते, बड़ा कमाल उन्होंने हासिल कर लिया था मुजाहिदों से। मौलाना रूम के ऊपर दबदबा और असर करने के लिए बाहर आए और आके एक लड़के को फ़ज़ा में खड़ा कर दिया, वो फ़ज़ा में खड़ा हुआ, मौलाना रूम ने यूँ देखा और सर झुकाया, मुराकबे में यूँ अपने सर झुका दिया। अब जाहिर है कि एक चीज़ दिखानी है तो एक वक्त होता है, अब उसको वो नीचे लाने की कोशिश करें, लड़का नीचे ही ना आए, राहिब कहने लगा नीचे आ जाओ, कहने लगा नीचे कैसे आऊँ, लगता है किसी ने मेखें गाड़ दी हैं मेरे जिस्म के अंदर, मैं नीचे नहीं आ सकता। अब वो समझ के चक्कर गया, मौलाना रूम के कदमों में गिर गए, कहने लगे हुजूर बच्चे की जान चली जाएगी, उसे नीचे बुलवाई। अब हम आगे एक शर है, बच्चा ऊपर बुलंदी पे कलिमा पड़े उसकी निजात हो जाएगी, उसने ऊपर ही पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, धर्म से नीचे गिरा। राहिबों ने देखा, उन्होंने भी कलमा पढ़ ली,
کہنے لگے ہم آپ کے ساتھ جائیں گے. آپ نے فرمایا نہیں, تم یہیں رکو, اپنے علاقے کے اندر تبلیغ کرو, تم میرے ساتھ نہ جاؤ. یہ مولانا روم کی کرامت ہے, اللہ اکبر جل شان. مولانا روم کے نکات بھری پڑی ہے مثنوی, خدا قسم میں کہوں گا کہ آپ ضرور پڑھیے اسے, بھری پڑی ہے. میں چند باتیں بتا دوں آپ کو. مولانا روم ایک بندے سے کہنے لگے کہ بتا تجھے دولت سے پیار ہے کہ گناہ سے؟ کہنے لگا جی مجھے گناہ سے نفرت ہے. جس سے بھی آپ پوچھیے وہ کہے گا جی مجھے گناہ سے نفرت ہے. مان لگے اچھا تجھے گناہ سے نفرت نہیں ہے, تجھے گناہ سے پیار ہے. کہنے لگا جی وہ کیسے؟ فرمانے لگے تو اپنی زندگی مال کٹھا کرنے میں لگا رہا ہے, ہر طرح سے تو مال کٹھا کر رہا ہے, تو مال یہیں رہ جائے گا, اور جو تو جرم کر کے مال کما رہا ہے اس کا گناہ تیرے ساتھ جائے گا. تو جو آدمی جس چیز کو ساتھ لے کر جاتا ہے اسی سے تو پیار ہوتا ہے, تبھی تو ساتھ لے کے جا رہا ہے. تو دولت یہاں چھوڑ جا رہا ہے اور گناہ ساتھ لے کے جا رہا ہے, تو پتہ چلا تجھے گناہ سے پیار ہے. ایک دم سے اس کی آنکھ کھل گئی. ایک دفعہ گفتگو چل پڑی. کہنے لگے ہر جانور اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتا ہے, اس کی ایک آواز ہے اپنی, وہ اپنی آواز میں تسبیح بیان کرتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے گدھے کی آواز کو بری آواز کیوں کہا؟ ان انکر الاسوا, برا کیوں کہا؟ بندے چپ ہو گئے. آپ نے فرمایا سنو, اس کی آواز کو برا اس لیے کہا گیا کہ وہ دو ریزن سے بولتا ہے, یا تو اس کو بھوک لگی ہو یا جمع کی طلب ہو. تو گویا کہ وہ حلق اور فرج کا غلام ہے, اس لیے اس کی آواز کو بری آواز قرار دیا. کیا گہرائی اور گرائی ہے گفتگو. اور مولانا روم اپنے مریدوں کا بڑا خیال رکھتے تھے, لوگ ان کے مریدوں کی آگے شکایت کرتے, آپ کا مرید ایسا ہے, آپ کا مرید ایسا ہے, آپ کا مرید ایسا ہے. فرما لگے سنو, اگر ہمارے مرید نیک ہوتے تو ہم نہ ان کے مرید ہو جاتے. وہ ہمارے مرید اسی لیے تو بنے ہیں کہ وہ نیک نہیں ہیں. اور سنو, جب تک خدا ضامن نہیں ہو جاتا کہ میں ان پر رحمت نازل کروں گا اور ان کے گناہ معاف کر دوں گا, روم اس وقت تک, مولانا اس وقت تک ان کو مرید نہیں کرتا. اللہ اور آپ اپنے مریدوں کا بڑا خیال رکھتے تھے. آپ کے مدرسے کے قریب ہی ایک مرید تھا آپ کا, اس کی دکان تھی, وہ تجارت کرتا تھا. آ کے مولانا روم سے کہنے لگا, حضور میں جانا چاہتا ہوں مصر, میں ذرا تجارت کروں, مال پتا چلا کہ بڑا سستا مل رہا. فرمایا کہ مت جانا. لیکن جوان ہوتے ہیں کہاں سمجھتے ہیں, چپکے سے نکل گیا. انطاکیہ سے اس نے کشتی لی, جب بیٹھا فرنگیوں نے پکڑ لیا. فرنگیوں نے جب پکڑا تو کنویں میں قید کر دیا. 40 دن تک روتا رہا اور مولانا روم کو یاد کرے, یا حضرت مولانا, یا حضرت مولانا, یاد کرے اور روئے. 40ویں دن مولانا خواب میں تشریف لائے. فرمایا کہ سن, صبح فرنگی آ کے تم سے جو پوچھے تو کہ تم نے ہاں کرنی ہے, نہ نہیں کرنی, اس کے بعد ہم تیری, تو کرتے جانا, ہم تیری رہنمائی کریں گے. 40ویں دن صبح واقعی ایسا ہوا. اب وہ انتظار کرنے لگا کہ ابھی تعبیر نکلے. سپاہی آئے, آ کے کہنے لگے, او بھائی تم کچھ طب جانتے ہو, تمہیں پتا ہے علاج کیسے کرتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں طب, مجھے باہر نکالو. انہوں نے باہر نکالا, غسل کروایا, اچھے کپڑے پہنوائے. کہنے لگے ہمارا سلطان بیمار ہو گیا ہے, تم اس کا علاج کرو. اب یہ مولانا کا مرید وہاں پہنچا. اب جو اس کے دماغ میں آئے اب وہ بتاتا جائے, یہ لاؤ یہ لاؤ یہ لاؤ یہ لاؤ. 7 قسم کے میوے ملا کر اس نے کہا ان کا عرق نکالو اب, اور ان کو پیسا گیا اور پھر جوس بنا کے وہ اس کو دیا گیا. تو جب دیا گیا تو وہ بندہ ٹھیک ہو گیا. 3 دفعہ پلایا گیا تو سلطان ٹھیک ہو گیا. اس نے بڑے تحائف دیے, بڑا کچھ دیا. کہنے لگا یہ سب میرے مرشد کا کمال ہے اور میرے مرشد کی نظر ہے, مجھے جانے دو. کہنے لگے تیرے مرشد کون ہے؟ پھر اس نے سارا واقعہ سنایا. تو سلطان نے اسے بھی چھوڑ دیا اور وہاں سے تحائف جو ہیں وہ مولانا کے لیے روانہ کیے. مولانا جانوروں پر بھی بڑا رحم فرماتے, ایسے اللہ تعالیٰ نے ان کو درجہ عطا نہیں فرمایا. شیخ نفیس الدین رحمت اللہ علیہ ان سے ایک دن کہنے لگے, جاؤ یار ذرا 2 درہم کا کوئی اچھا سا کھانا تو لے آؤ, پوری تشت بنی ہوتی ملتی. وہ گئے تو ان کو 1 ہی درہم میں 1 تھال مل گیا. وہ لے کر آئے, مولانا روم کو دیا. مولانا روم تھال پکڑ کے چل پڑے. شیخ نفیس الدین کہنے لگے میں چیک تو کروں کہ لے کے کس کے گھر جاتے ہیں, کس کو دیتے ہیں. کہنے لگے میں دھبے پاؤں پیچھے پیچھے چلنے لگے. مولانا روم گئے دور جا کر ویرانے میں کتیا کے آگے جا کے تھال کو رکھ دیا اور وہ کھانے لگ گئی. آپ پھر وہاں سے جب پلٹے تو آپ نے مجھے محسوس کیا میرا, تو فرمان لگے نفیس میں 7 دن سے یہاں آ رہا ہوں, یہ بیچاری چل نہیں سکتی, اس نے بچے دیے ہیں, تو میں اس کے لیے یہاں کھانا لاتا ہوں. اللہ اکبر جل شان. بچوں سے بھی شدید مولانا روم محبت فرماتے. ایک دفعہ رستے میں جا رہے ہیں, سارے بچے کھیل رہے تھے, ایک دم سے مولانا آگے مولانا آگے مولانا آگے. سب لوگ جو ہیں تو وہ بچے جھک جھک کے سلام کرتے, آپ بھی ان کو جھک کے سلام کرتے. دور ایک بچہ تھا, اس نے دیکھا, کہنے لگا رکیے رکیے میں نے بھی سلام کرنے آنا ہے. جب تک وہ بچہ آ نہیں گیا آپ وہیں رکے رہے.
अल्लाह अकबर जल्ला शान। मौलाना रूम फरमाते थे शराब हराम है, उसके जमन में एक बड़ा जबरदस्त बात बयान करते, कहते हैं कि बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसलिए ईमान नहीं लाया कि आपने चांद को दो टुकड़े कर दिया, मैं इसलिए ईमान नहीं लाया कि पत्थर आपकी आपके हाथ में बोलते थे, मैं इसलिए ईमान लाया हूं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब जैसी खबीस चीज को हराम करार दे दिया। लो सुन लो, इस जाविये से कभी नुकता सुना आपने? ये मौलाना रूम फरमा रहे कि कमाल हिकमत से शराब को हराम करार दे दिया। मौलाना रूम नमाज की तलकीन किया करते थे, फरमाते थे नमाज पढ़ा करो, खुद भी सर्दी में भी तहज्जुद अदा करते, चाश शुरू करते जवाल तक पढ़ते रहते, चाश को इतना लंबा पढ़ते आप, और कहा करते थे कि सजदा किया करो, दौलत इज्जत औलाद और दोस्तों में बरकत होती है नमाज की वजह से, अगर तुम नमाज पढ़ोगे अल्लाह ताला बरकत देगा तुम्हें, तमाम मकासद जो है तुम्हारे पूरे होते हैं, जो नमाज में कोशिश करेगा जो चाहेगा वो पाएगा, कोई परिंदा बेनमाज के घर से गुजरता है तो गिरफ्तार हो जाता है। अल्लाह अकबर जल्ला शानो, यानी उनके नजदीक वही परिंदा फंसता है और मरता है जो बेनमाज के घर के ऊपर से गुजरता है, तो जब परिंदे के ऊपर इतनी नहुसत पड़ती है तो उस बंदे का अपना आलम क्या होगा जिसने नमाज नहीं पढ़ी। मौलाना जो है वो समा के बड़े दिल दादा, और समा भी बिल्कुल डिफरेंट टाइप का है, और इस समा को देखने के लिए लोग दूर दराज से आते हैं। शमसुद्दीन तबरेजी रहमतुल्लाह ने मौलाना को रक्स जो है वो सिखाया, आप घूमते लोग कहते ये क्या है, आप फरमाते मेरे पीर का बताया हुआ मुराकबा है, वर्लिंग फरमाते मेरे पीर का बताया हुआ मुराकबा है, फिर ये समा बाकायदा होने लगा, जो जो आपकी शोहरत बढ़ी, लोगों ने अकीदत बढ़ाई तो समा की महफिल भी होने लगी। तो आपके दौर में समा की महाफिल यूं होती थी जैसे आजकल जलसे नहीं होते, महफिल नात मिलाद जलसे आपने देखे होंगे, कॉन्फ्रेंस, इस तरह लोग महफिल समा करवाते थे, इवन के वजीर और लोग बड़े बड़े मुखालिफ भी थे, कुछ फतवे भी देते थे, लेकिन बाकायदा मौलाना समा होते, और औरतों की महफिल में भी बाजुकात समा होते। मौलाना रूम खुद बड़े अलामा थे मगर दूसरे तमाम उलामा ने समा की हुरमत का फतवा दे दिया, सोमवार और जुमेरात को मदरसा के अंदर समा होता था। अल्लाह अकबर जल्ला शान। कवाल एक दफा कवाल को देर हो गई, इशराक का टाइम है, तो आपने फरमाया अच्छा नमाज इश्क कजा हो गई, चलो नमाज इशराक पढ़ लेते। नमाज आप मुकम्मल करने के करीब थे, कवाल आ गए, नमाज पढ़ी। आपके नजदीक समा जो है ये नमाज बातनी है, वो आप ही का समा है, ये बात याद रखिए, कुछ चीजें उस बंदे के लिए ही होती है या वो एक खास अदा होती है उसकी। मौलाना रूम के समा के ऊपर अब वही गुफ्तगू करेंगे जो मौलाना रूम के मर्तबे से ज्यादा बढ़ गया हो वो बढ़े, और जब मौलाना समा की महफिल सजाते थे तो बड़े बड़े औलिया कराम और बड़े बड़े अल्लामा भी समा के अंदर होते, जिन जिन लोगों ने इनकार किया फिर जब उन्होंने देखा तो फिर उन्होंने भी इख्तियार किया। शेख फरहुद्दीन फखरुद्दीन अराकी रहमतुल्लाह ये दामाद हैं बहाउद्दीन जकरिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के, एक दफा महफिल में आ गए, समा शुरू हुआ और आप वजह तारी हुआ, तो उसी महफिल के अंदर अकमलुद्दीन बड़े जबरदस्त तबीब हैं, मौलाना रूम के चाहने वाले ये भी थे, शेख फखरुद्दीन इराकी रहमतुल्लाह का आबा और दस्तार गिर पड़ी, तो आप कहने लगे कि ये बड़े मर्तबे पर फायज हो सकते हैं अगर ये मौलाना रूम के करीब आ गए। तो मौलाना रूम ने फरमाया हां अगर ये हमारे पास आए हमसे लिपटे तो हम इनको अता कर देंगे। वो आए और लिपटे, फरमाया जाओ, तो फिर मोइनुद्दीन परवाना ने उनके लिए एक अजीम खान का बनवाई, और ये शेख फखरुद्दीन इराकी रहमतुल्लाह अलैह मौलाना रूम के इन विसाल के बाद आया करते थे, रोते थे समा के अंदर, फरमाया करते थे कि कोई उनके मकाम को पहचान नहीं सका। लो मौलाना के जारी दौर तक तो कईयों को चुप लग गई, फतवा नहीं दे सकते थे, लेकिन जब आप दुनिया से तशरीफ ले गए तो फिर सारों ने मिलकर फतवा दे दी और उसके ऊपर सबके साइन करवाए कि समा जो है वो ये मौलाना रूम जिस तरीके से करवाते हैं ये हराम है। जब उसके ऊपर साइन करवाने के लिए काजी उल कुजात सिराजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास लेकर आए तो आपने साइन करने से इनकार कर दिया, फरमा नहीं क्यों इन्होंने साइन क्यों नहीं किए,
वजह यह है कि जब ये नए नए आए आकर कोनिया के अंदर काजी उलकुजात लगे। आपको पता आदमी जब नया आता है उसको अपने इलम पर बड़ा फख्र होता है। इन्होंने मुख्तलिफ किताबों से मुश्किल सवालात जो हैं वो निकाले और कहा कि सुबह के वक्त जाकर मैं मौलाना रूम से पूछूंगा, और जब जवाब नहीं दे पाएंगे तो बस फिर तुलवा के सामने उनकी बेइज्जती होगी। फजर के वक्त जब ये उठे, काजी सिराजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जब उठे फजर के वक्त, तो क्या देखते हैं कि मौलाना रूम आ रहे हैं। ये एकदम से उनके पीछे भागे, मौलाना रूम गायब हो गए। ये वजू करके जब बाला खाने पर जाने लगे तो देखे मौलाना रूम बाला खाने से नीचे उतर रहे। हैबत आ रही होगी इनके ऊपर। मौलाना रूम तो चले गए, काजी सिराजुद्दीन जब ऊपर गए, ऊपर जाके देखते हैं कि बाला दीवार जो है जहां ये फजर की नमाज अदा करते थे उस दीवार के ऊपर वो सवालात भी सारे लिखे हुए हैं, उनके जवाबात भी लिखे हुए हैं और साथ उनके तशरी भी लिखी हुई है। ये जब देखा तो रोते हुए काजी सिराजुद्दीन मौलाना रूम के पीछे भागे और जाके मदरसा में माफी मांगी। ये वजह थी कि इन्होंने उनके खिलाफ फतवा नहीं दिया था। वो जानते थे कि मौलाना रूम किस मकाम पर फाइज है। मौलाना रूम जब समा में होते, आप पर जज्ब की कैफियत तारी होती, तो आप जोर जोर से पांव जमीन के ऊपर मारते और पढ़ते अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वला आले मुहम्मद वबारिक वसल्लम। और आज भी समा होता है, पूरी दुनिया से लोग जो हैं वो समा सुनने के लिए जाते हैं। मुख्तलिफ जगह बनी है और इस समा के अंदर बांसुरी, इसे डिवाइन ब्रेथ कहा जाता है। फिर रबाब होता है, रबाब इसके, रबाब क्या है, रबाब की आवाज के ऊपर जो है वो आपको वजद आ जाता था। तो लोग पूछते थे आपको वजद क्यों आता है, ये क्या वजह है। फरमाने लगे इसकी आवाज से जन्नत के दरवाजे की आवाज आती है। तो किसी ने कहा जी हमें तो ऐसी कफियतारी नहीं होती। फरमाने लगे हाँ, तुम पर इसलिए नहीं होती कि तुम्हें दरवाजे के बंद होने की आवाज आती है, हमें उसके खुलने की आवाज आती है। तो ये जो रबाब है, सच मैदानी चिम गोयद रबाब से अश्क के चश्म वस जिगर हाय कबाब। तो तबीयत याफ्ता जो दरवेश हैं वो इसके ऊपर रक्स करते, एक हाथ उनका ऊपर होता है और एक हाथ नीचे होता है, एक हाथ ऊपर और एक हाथ नीचे। ये सिंबल है, ये हाथ आसमान की तरफ है और ये हाथ जमीन की तरफ, यूं फिर वो रक्स करते गोया के ऊपर से ले रहे हैं नीचे तकसीम कर रहे हैं। और आखिर में कुरान मजीद की तिलावत की जाती है, खासतौर पर सूरह बकरा की आयत नंबर 115, फिर उसके बाद सबके लिए दुआ मांगी जाती है, फातिहा होती है। तो फातिहा तो तुर्की के अंदर हर नमाज के बाद होती है। 672 में कोनिया में जलजला आया, बहुत जलजला आया, 40 रोज तक जलजले के झटके महसूस होते रहे। लोगों ने आके मौलाना रूम से कहा हुजूर दुआ कीजिए। फरमाने लगे जमीन जो है वो लुकमा तर मांगती है। क्या मतलब, अब हम जाना चाहते हैं। आप बीमार हुए, अलालत तवील हुई, लोगों को वसीयत करने लगे, हुकमा अतिब्बा ने मिलकर कोशिश की लेकिन आपने फरमाया कि नहीं अब हम बचेंगे नहीं, हमें जाने दो। आपकी जोजा ने आके ये कहा कि अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे दे। फरमाने लगे क्या हम चोर हैं, हमने किसी का सामान चुराया है, तुम हमें अपने महबूब से क्यों नहीं मिलने देते। वो तो चोर हैं कि जो हाजिर नहीं होते, हम चोर नहीं हैं, हम जाएंगे। अब जब तबीयत मालूम हुआ कि अब संभलेगी नहीं, तो लोगों ने आके पूछा कि आपके बाद आपका जानशीन कौन बनेगा। तो आपने फरमाया हुसामुद्दीन। तीन बार सवाल किया गया, तीनों बार आपने कहा हुसामुद्दीन। किसी ने कहा हुजूर बहाउद्दीन के बारे में क्या ख्याल है, तो आपने फरमाया वो पहलवान है, उसको वसीयत की जरूरत नहीं, आफरीन है बेटे के ऊपर भी। जब तक हुसामुद्दीन रहे उनकी खिदमत करते रहे और वो इनकी खिदमत करते रहे, उनके बाद फिर बहाउद्दीन जो है वो जानशीन बने। 1273 मगरब के वक्त आपका विसाल हो गया। सुबह के वक्त जनाजा उठा, जनाजा चलते चलते शाम के करीब वक्त आ गया, 6 ताबूत जो है वो टूट गए, इतना रश था, मजूसी ईसाई यहूदी मुसलमान सब लोग जो है वो शामिल हुए जनाजे के अंदर। और आपका जनाजा शेख सदरुद्दीन पढ़ाने के लिए आगे बढ़े तो गश खा के गम से बेहोश होकर गिर पड़े। फिर आपका जनाजा काजी उल कुजा सराजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने पढ़ाया आपका जनाजा। और आपको दफनाया गया कि जहां सलजूक का बाग था, वो बाग फूलों का बाग था, वहां आपके वालिद ग्रामी की पहले कब्र थी, वहां आपको जो है दफना दिया। आज अगर आप जाएं, 17 दिसंबर को उर्स लगता है, उसे शब अरूस कहते हैं, दुनिया दराज से लोग जो है वो जाते हैं, 70,000 के करीब उनकी तादाद होती है।
और ये सिलसिला चलता रहा ताकि 1925 में इनकलाब आ गया, अतातुर्क जो है वो आया, उसने आकर इस्लाम की सारी चीजों को खत्म कर दिया। टाइटल जितने थे लोगों के, जो भी इस्लाम से रिलेटेड चीजें थी, सब की सब उसने खत्म कर दी। उसी के अंडर में, उस लॉ के नीचे ये भी आ गए सब, दरवेशों के टाइटल, दरवेशों का सिलसिला, ये सारा कुछ खत्म कर दिया। दो साल तक ये बंद रहा। 1927 के अंदर जाके इजाजत दी गई फिर कि तुम जो है दो हफ्तों के लिए यह सिलसिला शुरू कर सकते हो। फिर वो समा दोबारा शुरू हुआ। 1974 में पहली मरतबा ये घूमने वाले दरवेश जो हैं, ये मगरब जाने की इनको इजाजत मिली। 2007 में यूनेस्को ने मवलवी समा का अहतमाम किया और 2007 को मौलाना रूमी का साल करार दिया। 2007 के अंदर पूरे ईरान में मौलाना का दिन मनाया गया। ये अभी बेदार हो रहे हैं स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज के। अफगानिस्तान में धूमधाम से इनका दिन मनाया गया, क्योंकि अफगानी ये कहते हैं कि ये हमारे हैं, क्योंकि बल्ख में पैदा हुए, बल्ख हमारे अंदर है। ईरानियों का है कि हमारे अंदर है, फारसी बोलते हैं। तुर्कियों का है कि चूंकि मिजार उनका हमारे अंदर है, ये हमारे हैं, मौलाना रूम सबके। तो अब तो अमरीकी भी दावा करने लगे हैं कि मौलाना रूम हमारे। और यूनेस्को ने एक सिक्का भी जारी किया, उसके फ्रंट पे मौलाना रूम की तस्वीर है और उसके बैक के अंदर वो सारा दिया गया कि हमने ऐसा क्यों किया। मौलाना रूम जब आप जाएं, मैं भी तुर्की में गया हूं, मेरे मुर्शिद सैयद मदनी मियां भी गए हैं, तो वहां जब आप जाएंगे, दाखिल होते सारी आपको सबसे पहले या हजरत मौलाना आपको दरवाजे के ऊपर नजर आएंगे। उसके बाद आप अंदर मजार में दाखिल हो तो आपको बांसुरी की आवाज जो है वो फ्लूट वो बजता हुआ, उसकी आवाज मुसलसल अंदर जाती रहती। 55 कब्रें हैं वहां, सबसे बड़ी कब्र जो है वो मौलाना रूम की, सबसे बड़ी कब्र। और जब आप कब्र सामने खड़े होकर कब्र को देखेंगे तो आपको या हजरत मौलाना, आपके अब्बा और आपके बेटे का नाम सामने तख्तियों के ऊपर नजर आएगा। उसके साथ बहुत सारी चीजें हैं, म्यूजियम है, उसमें चांदी की चाबी है, चटाइयां आपको नजर आएंगी जो इस्तेमाल करते थे मौलाना रूम, आपको टोपियां नजर आएंगी जो मौलाना रूम इस्तेमाल करते थे और बाद में उनके दरवेश जो है वो इस्तेमाल करते थे। मौलाना रूम जो जुब्बा इस्तेमाल करते थे वो जुब्बा वहां नजर आएगा। वो कदीम कुरान मजीद के जो नुस्खे हैं वो आपको वहां नजर आएंगे, हसन शहराजी के हाथ की लिखी हुई मसनवी वो आपको, और भी बड़ी सारी चीजें हैं वहां दरवेश, उनकी भी चीजें पड़ी हुई हैं, वो बकायदा स्टैचू बनाए गए हैं, उनकी मूवमेंट उनका सीखना वो वहां आपको नजर आएगा। तो कभी जरूर जाइएगा वहां। मौलाना रूम ने ये कहा था कि मेरी कब्र बुलंद बनाई जाए, इसलिए कब्र उनकी बड़ी बनाई गई। और मौलाना रूम कहते हैं जो एतकाद और यकीन के साथ मेरी कब्र पर आएगा, पहले वो नफल पढ़े, फिर आके फातिहा पढ़े, जो अल्लाह से दुआ मांगेगा अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल कर लेगा। तो इसलिए जरूर जाइएगा। मैं गया था, मुझे बड़ा शौक था हजरत अबू यूसुफ अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र पर जाने का। तो मैं भी तुर्की में गया हूं, आप भी जरूर जाइएगा सब के सब। अब जरा थोड़ी सी बात, मौलाना रूम ने बहुत सा विरसा छोड़ा है। दीवान शम्स के नाम से एक जखीम मजमुआ ऐशान है, आपके खतूत और फरामीन का मजमुआ है जो आपने वजीर सल्तनत मोइनुद्दीन परवाना के नाम लिखे थे, इन्हें आपके साहबजादा बहाउद्दीन ने जमा किया। आपकी शोराफाक मसनवी इसमें तकरीबन 26,000 के करीब इशार है, बाज़ ने कहा 25,577 है। आपकी एक किताब मजाले से समा है, उसमें खुताबात है। एक और किताब है मजमुआ खतूत खतूत रूमी, इसमें 144 खतूत हैं आपके। अल्लाह अकबर जल्ला शान। मौलाना वैसे तो कुछ नाम होते हैं कि जो सबके लिए इस्तेमाल हो सकते हैं और होते हैं, लेकिन वो नाम किसी एक के लिए खास हो जाता है। हमारे इंडिया के अंदर आपको मौलाना कहा जाता है, पाकिस्तान में और इंडिया में, तुर्की में मैवलाना,
मौलाना, और ईरान में आपको मौलवी कहा जाता। यह मौलाना बड़ा अच्छा लफ्ज़ है, कुरान मजीद के अंदर 18 मरतबा आया है ज़मायर के साथ और बगैर ज़मीर के। यह मौलाना अल्लाह ताला का नाम है, अंत मौलाना फनसुनको मिलकर। लेकिन हमारे यहाँ मौलाना उसे कहा जाता है कि जो जो इमाम मस्जिद है उसे मौलाना कहते हैं। लेकिन ताजुब है आज तक मुश्किल कुशा पर तो इतराज़ ठहरा, दाता पर तो इतराज़ हुआ, मौलाना पर इतराज़ आज तक नहीं हुआ कि मौलाना तो अल्लाह का नाम है, फिर ये 1500 तनख्वाह लेने वाला मौलाना कैसे हो सकता है। इस पर आज तक इतराज़ नहीं हो सकता। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को मौला कहा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौला कहा, साले मोमिनों को जो है वो मौला कहा है अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर। तो ये मौलाना जो है, लेकिन जब मौलाना बोलते हैं तुर्की के अंदर, मैं गया हूं तो मौलाना जब बोलेंगे तो मौलाना पूरे तुर्की में एक ही है, वो मौलाना रूम है रहमतुल्लाह अलैह, इनके नाम के साथ रूमी लगता है, मौलाना रूमी। ये रूमी क्यों लगता है? वजह यह है कि रोमन एम्पायर की जो हुकूमत थी उसके अंदर ये तुर्की आता था, यूनान आता था, ये सारे इलाके आते थे। कौन आहिस्ता आहिस्ता फिर ये इलाके जवाल जब आया तो ये छिन गए, लेकिन अरब वाले उसको रूम ही कहते थे, तो कोनिया में चूंकि मौलाना रूम रहते थे इसलिए इनको मौलाना रूमी कहने लगे। और आपको बलखी भी कहते हैं इसलिए कि आप बल्ख में पैदा हुए, बल्ख अफगानिस्तान में, इसलिए अफगानी कहते हैं कि मौलाना रूम जो है वो हमारे। और आप सिद्दीकी भी हैं, आपके नाम के साथ सिद्दीकी लगता है, मौलाना जलालुद्दीन हनफी सिद्दीकी, इसलिए कि आपका शजरा नसब हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला से जाकर मिलता, और आप हनफी भी हैं, मसलकन जो है वो आप हनफी हैं। मैंने तो मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की फलीह फातिहा पढ़ दी, तुर्की जाकर भी पढ़ी है, यहां भी पढ़ दी है, और आप आखिर में ये कहूंगा मनाकब रूमी और मसनवी शरीफ, इसे जरूर आप पढ़िए और मसनवी शरीफ का मुतालिया जरूर रखिए और बड़ी अकीदत से पढ़िए, फिर देखिए कि अल्लाह ताला आप पर कितना करम करता है। मैंने फातिहा पढ़ दी है, आप भी जरूर फातिहा पढ़िए, अल्लाह ताला उनके कब्र पर हजारों रहमतें नाजल फरमाए और हमें भी उनके इल्म से कुछ हिस्सा अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।